You all are here to hear someone, right? You hear HERE to hear HEAR someone. And it's my pleasure and honor to introduce somebody. I'll tell you a story. A couple of years back, I was invited as an author to an event called Authors Alley. And there I met a person who I joined for a very short time, but there was a person who was holding the space for 3 days for more than 8 hours. Can you imagine? Like, if somebody's asked to give 10-minute speech, you get jittery and you get feel nervous. But that person, that anchor, was holding that space for 3 continuous days throughout, from I think it's probably 8 hours per day. And that's where I got to know about this person named Madhukar Malhotra. I did not know before him. I'm gonna say I was oblivious to the fact. And then I started, I went to Facebook and I saw his profile, and I was blown away because the kind of work that he has done, the kind of event that he has hosted events with celebrities, Shah Rukh Khan, Salman Khan, international celebrities, to the corporate one. He was one of the hosts, as he told me, for an event by Satya Nadella, to a lot of, no, these big parties, big events, big corporates, big cricketers he has hosted. And I was so grateful when he accepted my request and we got into a connection, and it has been a great journey. So when I was planning for this session, I thought, who else? And I remember some of the early members, they had asked me that, okay, I want to become an anchor, I want to become a host, and this is something which is very lucrative. I've done a few in my college time and beyond. But I really wanted to bring somebody who has been there, who's done that, who knows ins and out of the anchoring part or hosting, because it's one thing to become as a speaker and speak for 20 minutes, but how do you hold the space for a long time? That is an art and skill. So help me welcome our guest speaker, Madhukar Malhotra. It's so great to have you. Thank you so much for joining us today. Thank you so much for inviting me here, Haritosh. It's been a long, long journey, and Haritosh has been an able support also. Always a great friend in need and a great friend indeed, in fact. And my favorite lines I'll start with that no dreams come true unless until you get up and go to work. I was born into a family of lawyers and businessmen, and till the time I entered the second year of a regular college, I was in first year correspondence. I never knew what anchoring is. I never knew what public speaking is till the time we got Dr. Masroor Ahmed Beg, who had come back after finishing his doctorate in economics in Zakir Hussain College. And the first day of the college was, incidentally, my first day of college as well. And so he told me that, you look okay, you speak well, why don't you get into debating? I said, sir, I have never done debating in my life. तब उन्होंने मुझसे कहा, तुम कर सकते हो, अच्छा बोलते हो, जो भी तुम बोल रहे हो क्लास में मुझे अच्छा लग रहा है. एंड दैट्स हाउ द जर्नी स्टार्टेड. एंड विद इन 1 month आई हैड वन द फर्स्ट डिबेट, रोल ऑफ वुमन इन इंडियन सोसाइटी, ऑन द 22nd नवंबर ऑफ 1995. एंड फ्रॉम दैट डे टिल दिस डे आई गॉट एडिक्टेड टू अ पैशन विच बिकेम अ प्रोफेशन कॉल्ड एंकरिंग. I was called to all the college functions. I started mimicking actors. I don't know how it came to me. It was a godsend opportunity or a God-gifted talent, which was owned by my college professor, supported by my parents. And we are two brothers. So Thank the you. second one was into the family business. Went into the family business. So my dad said, "You are, we have an artist who's born. So let's make sure that he owns his skills and goes forward." So that was my brief foray into it. And I did my postgraduate diploma in public relations, but there also the teachers started telling me, it is better don't get into PR, get into public speaking, you speak very well. मैं हंसाता बहुत था लोगों को, मैं जोक्स बहुत करता था, एंड आई वाज वेरी गुड विथ सेइंग वन लाइनर्स विद अ स्ट्रेट फेस, विच मेड पीपल स्माइल अ लॉट. सो ऑल द गर्ल्स एंड बॉयज यूज्ड टू थिंक दैट यू शुड आइदर बिकम अ कॉमेडियन इन लाइफ और यू शुड बिकम अ एंकर, बिकॉज यू आर इन द रॉन्ग प्लेस, यू शुड नॉट बी डूइंग PR. But you know, we Indian families give a lot of importance to education. So my dad said, please finish this postgraduate diploma, you're already 21, and then get into the event industry, which was new at that time in its nascent stages. And then I started getting breaks and doing something called road shows, which has started promotions on the roads of Delhi.
So we had huge trucks which were broken, and it was made into a Pepsi canter and a Coca-Cola canter and a Hindustan Times and the Times of India, and a lot of things started happening, you know. And by the time I was 22, I had already become a full-fledged anchor in 1999. And it was great because everywhere I went, I was drawing crowds in Delhi. So it was new. We were hardly 12 anchors in Delhi at that time. And there were hardly, I think, not more than 40, 50 event companies, which have become 17,000 now. Exponential growth of the event industry. So, and 19 December 99 was my D-Day. And I did a roadshow for JK Tires. And I've never seen back since. Awesome. Till the time COVID came and stopped the journey in March 2020 for 20 years and 3 months. It was a roller coaster ride. And it's been a long, long ride. And God has fulfilled all my dreams. So I did not become the quintessential celebrity compare on television. But I started doing television also. Small, small channels. But touchwood, I'm the one of the oldest surviving anchors in the event industry of India now. Though I'm still 46 only. I started at 21, 22. So still going strong. And thanks to people like Haritosh, who gave me the opportunity and the platform to come and share my journey. And that's how it started. Awesome, awesome. So thank you so much for sharing your journey in short. And I'm adding myself for spotlight because we are also live streaming on Facebook. Everybody on Facebook Live, thank you. I hope you're going to get a lot of value. So how I've designed this session, because we were talking about how do we best do this. I remember when I went to his place, his wife is in UK, and we went, I thought I'll go there for half an hour, 1 hour, meet and greet karke chale aayenge, and we were there for 6 hours, continuously telling each other stories after stories after stories, and that is one thing which he's very good at, telling stories. So for today's session, what I thought about is, do we have a few things, we do have a few things that we want to talk about, but I want you to tell us a lot about some practical, some stories, some lessons for the audience and for the people who are there, community members. If you have any question, please feel free to put it in the chat. I will try to take as many questions as possible. So let's start by asking you a question. Yeah. So you started your journey as a host, as an anchor. And one of the things that is very, very important when it comes to becoming an anchor is, how do you keep your audience engaged? How do you connect with them? So what do you do if, for example, Madhukarji has got asked, are you coming for this event? How do you prepare that you already know, okay, if I'm going to this particular event, what are things I should do before I go to that event so that I can keep my audience engaged from the get-go? Okay. So the first thing and the foremost thing an anchor should understand is never go by the script. So take a cue sheet, but you should be very good with extempore. You see politics, you see cricket, you see anything. Over preparation always destroys a talent. Wow. You had Saurav Ganguly telling Virendra Sehwag, play the way you want to, I'll give you 40 innings, 20 test matches, and then I'll never see you again. But you have to do one thing, you have to become an opener. So Virendra Sehwag did become an opener and made history. He made 200s. That's true. So you never touch a raw talent, because a raw talent would always explode into a legendary talent a few years down the line. Mm-hmm. So I don't make any preparations. I just go by the cue sheet. Mm-hmm. I just go by the written word once, scroll it through, and then I'm going directly into a show. I have never ever gone by a written script, because if you read a script, the audience will never be engaged. Right. Aap kuch bhi keh lijiye, kar lijiye, jab tak aapke awaaz dil se nahi aayegi. I'll give you a small example. Exactly. Hamare maximum anchors jab show ki shuruaat karte hain, they will always say, aap log taaliyan bajaiye. Can you please clap for this particular event? But for the fraternity which is sitting in front of you, whether they are teachers, doctors, anybody you are addressing to, you can't say aap taaliyan baja dijiye for no reason. So my words are always, like I said before, and I'll say it again, ki har shakhs ki pehchan uski surat se hoti hai, par mashallah khoobsurat baat ye is khamoshi ki bhi zubaan hoti hai. Wow, amazing. You know? So don't keep quiet, put your hands up in there and please clap for this particular event. And then I name that particular event, then go on stage, and then I start doing what God has sent me for. A God-gifted talent always drives you forward.
I told you, more the preparation will always destroy a raw natural talent. Because at the end of the day, a God-gifted talent honed by your own self, by reading, you have to read a lot. Mm. I'll add on one thing. Before you become an extempore anchor, you have to make sure what you're talking about. So you have to read too much. Your vocabulary, your pronunciation, aapka talaffuz jo hai bolne ka, sab kuch seek hona chahiye. Because at the end of the day, people will always clap for an artist who has got the diction, because your looks can fade beyond your 20s and 30s. But you have a God-gifted talent, you will never go waste in life. Like Amin mm-hmm. Siani Saab is still arjing, I've come to know. He's about 92 years of age. But if you go to the archives still, and or you go to an audience live on stage, and you say, bhaiyo mainu namaskar, Radio Ceylon pe main Amin Siani, people will always remember. Radio means Amin Siani. So he stamped his authority on something. There have been tens of RJs who come and gone, but they would never ever be an Amin Siani ever. Mm. Because he had a natural flair of speaking. He never went by the script. So true. Yeah, so but true. He had the same style of anchoring. Mm. If today somebody tries to become very monotonous, but then it used to, pehli paidan par ye gana. So that thing my dad used to notice when he was a kid, and he used to tell me, if you have to ever go and do something, be it live, be it radio, be it television, follow Amin Siani Saab. Mm. I never met him, but I've always followed him. And through the eyes of my dad, through his ears, because achha lagta hai, agar aap kuch bole, aur log aapko follow karein. क्योंकि एट द एंड ऑफ द डे अगर आपने कुछ भी करना है लाइफ के अंदर, बात दिल से निकली है तो दूर तक लग जाएगी. अमेजिंग. आई कैन सी कि विद इन लास्ट 3-4 मिनट्स दैट यू टॉकिंग सो मेनी थिंग्स दैट वी ऑल कैन टेक अवे फ्रॉम, एंड आई एम गोना डाइसेक्ट अ फ्यू थिंग्स एंड गोना आस्क यू टू गो डीप डाइव ऑल्सो, एंड आई ट्राई टू बी इन इंग्लिश बट यू फील फ्री टू आंसर इन वॉट एवर लैंग्वेज यू फील कम्फर्टेबल. नहीं, मैंने मैसेज पढ़ लिया है, मेरे को मैसेज नीचे आ गया, किसने लिखा है, आपने भी ज़्यादा बोली. ओके, सो वन थिंग यू सेड वॉज अबाउट प्रोनंसिएशन एंड करेक्ट डिक्शन. सो इफ समबडीज, फॉर एग्जाम्पल, यू आर हियर इन दिस कम्युनिटी और इवन आउटसाइड, इफ समबडी हैज टू वर्क ऑन दैट वॉइस मॉड्यूलेशन, दैट प्रोनंसिएशन, हाउ कैन दे गेट स्टार्टेड? See, I told you the first and foremost mantra of success in the event industry is aapki reading habits bahut strong honi chahiye. I was an avid and a voracious reader of newspapers. Main 10 saal ki umar se meri mother ne mere ko dono Times of India, Hindustan Times papers ghar mein laga liye the ki aap roz padhenge. Jo aapko word samajh mein nahi aata, aap usko circle karenge red pen se aur uska matlab khud dhoondenge dictionary mein se. Right. So my training had already started thanks to my mother. तो जितना पढ़ेंगे और जितना सही इस्तेमाल आप कर पाएंगे शब्दों का उच्चारण के दौरान उस रीडिंग का, वो आपको जरूर हेल्प करता है. क्योंकि स्टेज पर जब आर्क लाइट्स ऑन हो जाती है ना, आप मानेंगे नहीं, 100 में 99 आदमी भूलना शुरू हो जाते हैं छठे मिनट बोले क्या. Correct. क्योंकि बताते क्यों, क्योंकि एक तो लोग कॉन्शियस हो जाते हैं, दूसरा लोग सोते हैं यार जो मैंने पहना है, जो मैं दिख रहा हूं. जब आप स्टेज पे जा रहे हैं, थिंक यू आर द बेस्ट लुकिंग मैन एंड वुमन इन द वर्ल्ड. आपसे खूबसूरत, आपसे स्मार्ट वर्ल्ड में कोई भी नहीं है. आपको ईश्वर ने जैसा भेजा है बहुत हैंडसम है. कॉन्शियसनेस पहली 50% तो वहीं खत्म हो जाती है. दूसरा, आप अपने कंटेंट पे ध्यान दें कि जिस बारे में मैं बोल रहा हूं, चाहे मैं वो जोक भी बोल रहा हूं, वो जोक इस प्रकार बोलूं मैं खुद हंसना शुरू हो जाऊं. क्योंकि आप देखेंगे लोग जोक बोलते हुए खुद हंसना शुरू हो जाते हैं. दैट्स नॉट द वे यू स्ट्रेट, यू नो, यू हैव टू हैव अ स्ट्रेट फेस जोक. जैसे एक मैं आपको बोलता हूँ, जॉर्ज बर्नार्ड शॉ वंस सेड, द वर्ल्ड मूव्स फॉरवर्ड ऑन द बेसिस ऑफ एक्शंस ऑफ अनसर्टेन मेन. आई थिंक सम पीपल इन द वर्ल्ड हैव टेकन इट टू सीरियसली. ये कॉर्पोरेट जोक हो गया. करेक्ट. इसमें सिर्फ कॉर्पोरेट वाले लोग हंसेंगे. आपको ये देखना है कि आपको हिंदी के भी जोक्स उतने ही बेहतरीन आने चाहिए, क्योंकि फिलर्स के टाइम हमेशा आप इंटरेक्ट नहीं कर पाएंगे. आपके शब्दों के उच्चारण में आपकी रीडिंग का इतना महत्व है, आप सोच भी नहीं सकते. मेरे घर में एक मिनी लाइब्रेरी है. Wow. मैं कभी भी ट्रैवल करता हूं तो मैं किसी एयरपोर्ट से या रेलवे स्टेशन से कोई ना कोई नई किताब हिंदी या इंग्लिश की उठाई लेता हूं. कुछ ना कुछ सीखने को मिलता है. That is so important. And probably you are not the first one, and people in my community also know I keep reading. And that I have seen across everywhere, right? All the great
orators, speakers, storytellers, they are always reading and exploring and going to the next level. So, but जैसे हमारे कम्युनिटी मेंबर ने कहा कि अब थोड़े स्टोरी टाइम, सो टेल अस वन इंटरेस्टिंग स्टोरी विच हैपेंड रिसेंटली, एंड अब स्टोरी टेलिंग हब में आए तो कुछ स्टोरी तो सुनाना पड़ेगा आपको. बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, मैं आपको, मैं स्टोरी, वी आर लुकिंग फॉरवर्ड टू योर स्टोरी नाउ. बिल्कुल, मैं आपको एक नहीं दो तीन स्टोरी सुनाता हूँ. शुरुआत से ही पहले मैं एक स्टोरी सुनाता हूँ. एक स्टोरी शुरू होती है जब मैं IIT दिल्ली भेजा गया. उस टाइम पे हच वोडाफोन नहीं हुआ था, हच मोबाइल्स की एड आई थी और हच वालों ने उस शो को पार्टली स्पॉन्सर किया था. इट वॉज अ टेक फेस्ट एट IIT. आप मानेंगे नहीं, हंसी का सबब इस बात में बना कि मैं एक मिमिक एक्ट करता हूँ, मैं कुछ 20-25 एक्टरों की मिमिक्री बहुत अच्छी कर लेता हूँ. तो मेरे को हच वालों ने बोला कि हच के बारे में कुछ भी एक स्टोरी डिजाइन कर लो और ये 25-30 मिनट हम तुम्हें गिव अवेज देंगे. यू हैव टू डिस्ट्रीब्यूट देम टू द ऑडियंस. और IIT का टेक फेस्ट है, हिंदी इंग्लिश पंजाबी जो मर्जी बोलो पर हमें ऑडियंस ला के दो. मैं स्टेज पे खड़ा हुआ, मैंने 20-25 लोगों को बुलाने की पहले कोशिश करी. पहले तो 15-20 मिनट किसी ने सुना ही नहीं क्योंकि IIT में ऑडियंस बड़ी स्मार्ट है और वो थोड़ा बुली भी कर देते हैं अगर आप आपको वो लगे कि नए हैं वो और आपकी 20-22-23 साल उम्र है. तो वहां पर उन्होंने शुरू कर दिया 1-2-3-4 बंद करो ये अत्याचार. मैंने अभी एक वर्ड भी नहीं बोला था, मैं चुपचाप कुछ वहां 10-15 मिनट खड़ा रहा. जब उन सब ने बोल लिया तब मैंने बोला आप सब ने कुछ बोल लिया, मैं कुछ बोलूं? आप मानेंगे नहीं, जिन 25-30 लोगों ने बुली करा था उन 25-30 लोगों को मैंने स्टेज पर बुलाया, आर्क लाइट्स डलवा के, उनके ऊपर स्पॉटलाइट डलवा के, और एक एक एक्टर की आवाज दी. जब वो एक्टर की आवाज निकाल रहे थे और ऑडियंस हंस रही थी क्योंकि वो उतना अच्छा नहीं कर पा रहे थे, इट वॉज नॉट अ रिवेंज ड्रामा फ्रॉम माई साइड. बट मेरे को ये पता लगा कि इट्स ईजी टू बी अ फेस इन द क्राउड, इट इज डिफिकल्ट टू फेस द क्राउड. तो पहली तो ये स्टोरी मेरी लाइफ की ये बनी कि कभी भी आप ऑडियंस से विचलित ना हो, ऑडियंस को दोस्त बनाकर चले, स्पेशली जो यंग ऑडियंस होती है. यू हैव टू हैव अ ऑडियंस विच इज योर फ्रेंड, और उसके लिए आपको पहले 15-20-25 मिनट उनको आंकलन करना पड़ेगा, इवैल्यूएशन करना पड़ेगा कि वो चाहते क्या है आपसे. बिकॉज एट द एंड ऑफ द डे 15 मिनट्स हेंस, आप मानेंगे नहीं, जब वो खत्म हुआ तो तालियां इतनी बजनी शुरू हुई कि स्टैंडिंग ओवेशन मिला मेरे को. IIT रॉन्देवू फेस्टिवल होता है हमारे दिल्ली में बड़ा फेमस, उसमें टेक फेस्ट था, उनका ऑडिटोरियम बना हुआ है बहुत बड़ा, वहां मेरे को स्टैंडिंग ओवेशन मिला उसी ऑडियंस से जिसमें 20-25 लोग जो बू बू कर रहे थे उन्होंने ही मेरे को गले से लगा लिया सबने. ऑल दोस बॉयज एंड गर्ल्स टोल्ड कि यार आपने, आप विचलित नहीं हुए, आप डरे नहीं हमसे, हमने कोशिश पूरी करी डराने की. आई सेड चलो कुछ नहीं होता. सेकेंड स्टोरी हमारी लाइफ की आती है जब मैं एक शो करने गया यूपी की साइड. यूपी में अब क्या होता है कि धीरे धीरे अगर आप कुछ भी किसी के, क्योंकि आप मैरिज शोज भी करते हैं, आप बर्थडे सेलिब्रेशन भी करते हैं. तो मैं एक यूपी में शो करने गया था जहां पर ऑडियंस बहुत क्रैंकी हो रही थी. स्टेज जो था वो लगा हुआ था और शादी के शो में वो स्टेज टूट के नीचे गिर गया. मैं स्टेज के नीचे चला गया और स्पीकर मेरे ऊपर गिर गए. तो लोगों ने बोला तो यहाँ तो ये बचेगा नहीं क्योंकि इतने भारी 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 स्पीकर इस पे गिर गए हैं. अंदर से भी एंकरिंग की आवाज आ रही थी. मैं इतना पैशनेट था, मैं शो रुकने नहीं दिया. मैं 25-30 मिनट एंकरिंग करता रहा, मुझे निकाला गया, मैं कुछ भी वर्ड्स बोलता रहा. मैंने स्टेज, जब तक वो रिपेयर हो रहा था, मैंने स्टेज, गिरे हुए स्टेज से भी एंकरिंग करता रहा मैं. और वहां पर मेरे को बहुत बहुत एक चीज पता लगी, दैट द शो मस्ट गो ऑन, राज कपूर जी कह के गए थे, और उसी चीज को मैंने फॉलो करा. दूसरी स्टोरी वो थी मेरी लाइफ की, बहुत ही बेहतरीन, बहुत ही अच्छा मेरे को रिस्पॉन्स मिला लोगों की तरफ से. और भी इंटरेस्टिंग स्टोरीज हैं, आप पूछिए मुझे, मैं बताऊंगा और भी आपको. बिल्कुल बिल्कुल, I am so happy that you are here because I'm going to ask actually one of our audience members ki, no, it's not only about me or you. I want to ask somebody. I'll choose randomly. I see KP is smiling a lot, so I'm going to add him to spotlight and ask him, what was your takeaway from Madhukar ji's story? मैं बहुत मजा आ रहा था एक्चुअली. मैं तो पहले जो इंग्लिश में बोल रहे थे ना, तो मुझे थोड़ा सा कनेक्ट नहीं हो पा रहा था, मतलब अच्छा लग रहा था, पर जो हिंदी में बात कर रहे थे ना, मजा आ रहा था पूरा. और थोड़ा सा उर्दू वाला वर्ड यूज करते हैं और उनका बातों में ह्यूमर ऐसे ही है, और सीरियस बातों को भी ह्यूमरसली बात कर रहे हैं. जैसे स्टेज पे गिर गया मैं बात कर रहा था. मतलब यार स्टेज पे गिर जाने के बाद इंसान को डर लगता है यार, हाथ पैर टूट गया, वो बोल रहे हैं कि मैं बात कर रहा हूँ. Really, that's nice. एक बात और बताऊं मैं,
मैं स्टेज टूट गया, मेरे ऊपर स्पीकर्स पड़े हुए हैं, मैं स्टेज के नीचे था। आप मानेंगे नहीं, वहां लोग मुझे ढूंढ रहे हैं, ये इतने भारी स्पीकर्स में दब तो नहीं गया, बच गया वो, चलो ईश्वर की मेहरबानी थी। मगर मैं नीचे गया हूँ और मैं नीचे छुप के एंकरिंग करता रहा, कि मेरे को ये था कि इतने लोग आए हुए हैं ऑडियंस में, कल को ये ना हो ये शो खराब किसी का हो जाए। क्योंकि सेलिब्रिटी वेडिंग्स भी होती हैं, बहुत बहुत बड़े फंक्शंस होते हैं, लोग पैसा लगाते हैं, शादी जीवन में एक ही बारी होती है, सेकंड टाइम तो कॉम्प्रोमाइज ही होता है। तो चलो उसी के ऊपर एक स्टोरी बता दीजिए, शादी के बारे में एक स्टोरी बता दीजिए, आपके मुंह से सुनेंगे। और दूसरी चीज है कि मैं आपके बारे में जब सुन रहा था, मैं बहुत माइन्यूटली ऑब्जर्व कर रहा था आपको, कि आप जो एंकरिंग सीक्रेट जो है ना, आपने अगर बुक नहीं लिखा है तो एक लिखना चाहिए, क्योंकि मैं आपका दिमाग को डिकोड कर रहा था। मेरा दिमाग वैसा होता है कि आपका एक नेचुरल टैलेंट, जैसे बोलना है ना, मेरा दिमाग का एक नेचुरल टैलेंट है कि उसके अंदर घुस के क्या है पहले निकाल के किताब में लाना है। तो बाय द वे लास्ट 16 मंथ्स में मैंने 250 ऑथर्स बनाया है, और ऑल इंसिडेंटल ऑथर्स, जैसे बात करता हूँ ना ऐसा बनाते बनाते ऑथर बनाता हूँ मैं। एक घंटा में कोई सामने बैठता है तो मैं उसको ऑथर बनाता हूँ। 1 hour आई नीड फ्रॉम यू एंड आई टेक द बुक आउट फ्रॉम यू। शादी वाला कुछ तो एक अच्छा वाला स्टोरी सुना दीजिए, मजा आ जाएगा। मैं बिल्कुल स्टोरी सुनाता हूँ आपको। थैंक यू केपी। ओके गो अहेड विद द शादी स्टोरी एंड देन आई एम गोइंग टू आस्क यू टू रिवाइंड वन मोर स्टोरी दैट आई हर्ड फ्रॉम यू। You are the, you know, what do you say, pitara of story. So we'll take out. अरे छह घंटा में हरितोष जी, छह घंटा में जो सबसे अच्छा स्टोरी लगा वो वाला आप सुनाना, उनको बोलना, बोला बोलने के लिए। अभी वो मैं सुनाऊंगा और अभी मैं उनको बताऊंगा भी नहीं। But more importantly for the community members who are here as well as who are watching it on Facebook, not only listen to stories but हर स्टोरी का एक takeaway है। Some of them I am putting it on chat, but I also want you to observe. Because if I've got him here, it's very difficult to get. Also, get the best, extract the best, use him, abuse him, whatever you want to call it. But so two things you should do. First is take notes, write down what the things you're saying. For example, when he said that no, the show must go on, even if he's within jahan bhi phase hue, he's still continuing, he's not stopped. And so that is one takeaway. What is the other takeaway that you can take? Keep thinking about it. And second, bring your questions. So put your question in the chat. If you are here in the live, put it in the Zoom. If you are on the Facebook, put it on the Facebook comment so that I can ask them. I want to make sure that you are getting the maximum out of it. Now back to Madhukar ji. Tell us a shadi story or something. I know you have shared with me one, so that you want to share. Go ahead. कोई दिक्कत नहीं। मैं online story आपको एक online share करता हूँ जो मैंने हरितोष जी को भी बताई थी, पर थोड़ा सा मैं खुलासा करके उसका और बताता हूँ। ये बात है कुछ आज से 15 साल पहले की। मैं यूपी के किसी छोटे से शहर में गया था, मेरी मेमोरी बहुत शार्प है, बट मैं वो शहर का नाम याद आती है आपको बताऊंगा। वहां पर किसी की 25th एनिवर्सरी थी। 25th एनिवर्सरी में क्या होता है कि वहां पर सब डांसर्स वांसर्स सबको बुलाया जाता है, एंकर को बुलाया जाता है, और उस टाइम पे माहौल ऐसा था कि रशियन बैले डांसर्स भी बुलाए जाते थे। तो क्या हुआ कि एक समय होता है जब एक परफॉर्मर का टाइम खत्म हो जाता है, तो रशियन बैले डांसर को वहां से भेज दिया गया। तो मुझे बोला अब आप अपना मिमिक सेशन करो और लोगों को एंगेज करो और खूब हंसाओ हंसाओ। जब मैं हंसा दिया तो मैंने देखा 12 बजे के करीब सारी महिलाएं जो थी, वो बहुत बड़ा होटल था उस शहर के हिसाब से, सब जाना शुरू हो गई 12:15। तो मेरा दिमाग खनका, यार ये 12:15 ये सब लेडीज क्यों जा रही है। तो मुझे बोला गया कि अब डिफरेंट शो होगा। अब मैंने सोचा ये कौन सा गब्बर सिंह है जो कह रहे हैं डिफरेंट शो होगा, और क्या कौन सा शो करेंगे। सब लेडीज चली गई तो एक छोटी सी हाइट के आदमी आए, असरानी टाइप लग रहे थे वो, बिल्कुल अंग्रेजों के जमाने के जेलर हैं। उन्होंने मुझे पकड़ लिया, उन्होंने मुझे बोला कि बेटा अब एक बात सुनो, अब तुम यहाँ पर, तुमने बहुत अच्छी इंग्लिश बोली, हिंदी बोली, अब तुम नृत्य दिखाओ हमें। मैं कहा सर मैं नृत्य करने वाला आदमी नहीं हूँ, वो चली जा चुकी है, मैं डांस नहीं करता हूं, मैं एंकर हूं। तो उन्होंने मुझे बोला प्योर यूपी की भाषा में, अब तुम्हें दाना डाला जाएगा। अब मैं समझा नहीं इनका मतलब क्या होता है, ये क्या बोलना चाह रहे हैं, क्योंकि मैं दिल्ली का लड़का हूं, मुझे इतनी भी यूपी की भाषा की समझ नहीं है। अब उन्होंने मुझे पकड़ा और स्टेज के पीछे ले जाए गए, होटल के एक पीछे गली थी वहां ले गए, और वहां पर उन्होंने मेरे को लिटरली गले से पकड़ लिया और मुझे बोला पेमेंट ले लो अपनी, और
रशियन जो डांसर है उनको स्टेज पे दोबारा बुलाओ, वो डांस करें, क्योंकि अब जो सारे जेंट्स डांस देखेंगे, लेडीज तो 3 बार डांस देख चुकी है, अब चौथी बार हमें डांस देखना है। अब मैंने कहा सर आप एक ही काम हो सकता है, मैं और इवेंट मैनेजर विग पहन के डांस कर सकते हैं, क्योंकि वो तो चली गई है। आप मानेंगे नहीं, उनको पता नहीं क्या गुस्सा आया, वो थोड़ा सा लिहाजा उनका बदलने लगा, तो जैसे ही मारपीट की सिचुएशन आने लगी तो मैंने इवेंट मैनेजर को बोला हम यहाँ से निकलते हैं, पैसे वैसे के भाड़ में यहाँ से निकलो। इवेंट मैनेजर आप मानेंगे नहीं, रात को उसकी गाड़ी जो वैगनार उसने नई खरीदी थी उस टाइम पे, वैगनार थी आई थिंक, वो भी पीले रंग की थी, जो रात को अलग से पूरे शहर में दिखे। हम दोनों गाड़ी लेके भाग रहे हैं और वो पीछे पीछे हमारे जो जिनकी 25वीं एनिवर्सरी थी उनके जो साले साहब थे, जो ब्रदर इन लॉ थे, वो पीछे पीछे गाड़ियां लेके भाग रहे हैं हमारे, हमें पकड़ने के लिए। हम पहले होटल गए, हमने कपड़े लिए अपने, सब कुछ अपना पैक करा, हम वहां से भागे। हमारा एक दिन शो छोड़ के कहीं किसी और शहर में था, तो आई वॉज स्टेइंग इन रैडिसन होटल ऑफ दैट प्लेस। 3 घंटे वो गाड़ियां हमारे पीछे पीछे रही और दैट वॉज वेरी स्केरी फॉर अस। और हंसी की बात ये थी कि अलग से शहर में, एक छोटे से शहर में, हर गली में, और ड्राइव मैं कर रहा था क्योंकि मेरे को जरा जान का डर था। इवन मैनेजर तो कह रहा था कि आज हम बचेंगे नहीं। 3-3.5 घंटे मैंने उन गली में से ड्राइविंग करी, हम बच गए, और इट वॉज अ वेरी स्केरी थिंग ऑल्सो, बट इट वॉज वेरी नाइस ऑल्सो, क्योंकि वो मारने नहीं लगे थे हमें, उनकी रिक्वेस्ट ये सिर्फ थी। बट आफ्टर यू गेट ड्रंक इन अ मैरिज तो बार बार वो रेपिटेशन करना शुरू हो जाते हैं लोग, तो वो दैट वॉज वन स्टोरी विच आई वॉन्टेड टू टेल यू ऑल। Great, amazing. I mean, मतलब मेरे साथ आज तक बुरा वाक्य ऐसे नहीं हुआ कि कोई मारने आया मेरे को, बट वो आफ्टर यू गेट ड्रंक इन इंडियन मैरिजेस, तो उसके बाद आप चाहे उनके निकट संबंधी क्यों ना हो, आपकी हरकतें ऐसी हो जाती हैं कि इट इज वेरी एम्बैरेसिंग। तो मुझे बड़ा वो बुरा लग रहा था जिनके घर में फंक्शन था कि यार ये कौन है, तो पता लगा कि वो उनके सगे ब्रदर थे जिनकी 25वीं सालगिरह थी आंटी के। तो वो 3 घंटे की ड्राइव मुझे कभी नहीं भूलेगी, और वो भी येलो वैगनार, वो भी रात को। मतलब जिसको दूर से आप 5 किलोमीटर दूर से आप पहचान लेंगे कि ये वैगनार है, और ये पीला रंग तो वैसे ही रात को चमकता है। Awesome. So what was your biggest lesson out of this whole mess? मेरा पीला वैगनार। सबसे बड़ा सबक मैंने ये सीखा कि हर सिचुएशन को हैंडल करना आ गया मेरे को इस वाली सिचुएशन के बाद। इसके बाद मेरे को ये और मीठे मीठे वर्ड बोलने आ गए। मैं डायरेक्टली किसी को मना नहीं करता था, मैं आप सबको ये कहता था सर बस अब अगली परफॉर्मेंस होने ही वाली है, और फिर स्टेज के पीछे से चुपचाप कल्टी मार के निकल जाओ। बढ़िया चीज बोला गया। वेरी नाइस। क्योंकि क्योंकि हम एंकर्स का लड़ने का मतलब नहीं होता, हम एंटरटेनर्स होते हैं, और मैं एक लाइव शो एंटरटेनर हूँ, तो उस टाइम थोड़ा 23-24 साल का था, 25 साल का, तो ज्यादा ही खून गर्म था। तो अब 15-20 साल में उतनी अकल आ गई है, अब पीछे चुपचाप हाथ जोड़ो निकल जाओ, क्योंकि वेडिंग्स में आप इग्नोर नहीं कर सकते। सम गेस्ट्स, जो गेस्ट होते हैं वो बड़े टिप्सी हो जाते हैं ड्रिंक करने के बाद, और मैं ड्रिंक स्मोक करता नहीं, तो मुझे उनकी भाषा भी समझ में नहीं आती। तो मैंने ये लेसन लर्न करा कि चुपचाप भाग जाओ। बुरा वाक्य इतने बजरंग बली 22-24 साल में कुछ नहीं हुआ, इंटरेस्टिंग वाक्य बहुत हुआ ऐसे। Take away for this session that you are taking. So I'm going to add Meenu ji now. So Meenu ji, you can unmute yourself and tell us what is your takeaway so far, and if you have any question or any request for Madhukar ji. Okay. Before sharing the takeaway, I want to ask like, कि उनको corporate events करने में ज़्यादा मज़ा आता है कि ये ऐसी interesting शादियाँ No. आपने मेरे मन की बात छीन ली। मेरे को कॉर्पोरेट इवेंट्स करने में बहुत मजा आता है। मैं वेडिंग्स, बर्थडेज और एनिवर्सरीज कम करना चाहता हूँ, बट वो एक नेसेसरी थिंग है जिसको हम छोड़ नहीं सकते। कॉर्पोरेट इवेंट्स में एक दायरा होता है कि 12-1 बजे तक इवेंट खत्म हो जाता है। हमारे नॉर्थ इंडियन शादियों यस मैम सॉरी जूम के जमाने में अभी Zoom, उनको देख के बड़ा अच्छा लगता है, लेकिन अगर कॉर्पोरेट के
के इवेंट्स में तो दूर की बात है, लेकिन घर के फैमिली फंक्शन में भी कोई माइक पकड़ा देता है ना तो समझ नहीं आता क्या बोले, लेकिन आज जैसे आपने बताया कि अपने दिल की बात कहो तो वो शायद थोड़ा सीख मिली है। नहीं, बिल्कुल बोलिए, बेझिझक बोलिए। मैं आपको एक चीज गाइड भी कर देता हूँ, आपको कभी भी झिझक आए या कुछ आए, मैंने भी अपने फैमिली फंक्शंस बहुत करे हैं, बहुत सारे फंक्शन मम्मी और पापा की साइड के, मेरे को माइक हमेशा पकड़ा दिया जाता है कि तुम बोलो बहुत अच्छा बोलते हो। आपको कभी रिहर्सल करनी है, आप सिर्फ न्यूज़पेपर लीजिए और उसको पढ़िए शीशे के सामने, आपका संकोच डर एवरीथिंग विल डिसिपेट। और आपने जो भी बोलना है वो बिंदास बोलिए दिल से, डोंट थिंक टू मच एंड स्पीक, क्योंकि जितना आप सोचेंगे ना उतना वो एंग्जाइटी का कारण बनता है। देखो 24 साल हो गए, हाँ, और 99% पीपल आप देखिएगा स्टेज पे, उनको सेकंड लाइन बोलने में संकोच क्यों होता है, दे आर ऑलवेज वेरी कॉन्शियस, मैं कैसी दिख रही हूँ, मैं ठीक लग रही हूँ, क्योंकि सब निगाहें उन पे ही होती है, स्पॉटलाइट उन्हीं पे होती है। व्हेनेवर यू गो ऑन स्टेज थिंक यू आर द बेस्ट लुकिंग वुमन इन द वर्ल्ड। आप देखिए, और जिसको आप आराध्या मानती है, जैसे मैं बजरंग बली को बहुत मानता हूँ, जिसको भी ईश्वर को मानते हैं, नेवर एवर थिंक दैट यू हैव सम प्रॉब्लम, स्पीच की कोई प्रॉब्लम नहीं है, कुछ भी मत सोचिए, आप चार लाइन भी अच्छा बोलेंगे तालियां बजेंगी ही बजेंगी। यू विल गेट एडिक्टेड टू अप्लॉज, अप्लॉज इज द बिगेस्ट एडिक्शन इन द वर्ल्ड। लोग कहते हैं मैं चेन स्मोकर हूं, मैं अल्कोहलिक हूं, मैं दोनों नहीं पीता, मगर मेरे को एक चीज का नशा बड़ा है, तालियों। नहीं, वो मैं भी बहुत दिल्ली में बहुत इवेंट्स में जाती हूँ, मेरे को काफी मौका मिलता है अटेंड करने का, और मैं भी सबको देखती हूँ कि सब लोग वेट करते हैं जब तक तालियां बज रहे हैं, रुके ना ना, मतलब बड़े बड़े लीडर्स भी जैसे मोदी जी को भी देखने जाती हूँ, सदगुरु जी को भी देखने गई, वो वेट मतलब पूरा टाइम देते हैं तालियां बजने के। आपके लिए मैम ताली तब बजेगी जब आप भी दूसरों के लिए ताली बजाओगे। मैं किसी फंक्शन में जाता हूँ, हर जगह तो मैं इनवाइटेड एज एन एंकर नहीं होता, आई एम एन ऑडियंस ऑल्सो, तो मैं कहीं जाता हूँ तो मेरे सामने अगर कोई दूसरा एंकर है तो मैं उसको अप्रिशिएट करना नहीं भूलता, और मैं क्लैपिंग करना भी नहीं भूलता, क्योंकि जो यूनिवर्स में आप पॉजिटिविटी स्प्रेड करेंगे वो वापस लौट के आती है। करेक्ट। सो एंड क्रिटिकल नहीं होना चाहिए किसी को भी, हर का अपना टैलेंट है, हर कोई अपने आप से बोल रहा है, और हर किसी का एक अपनी शख्सियत है, किसी को क्रिटिसाइज ना करें। दो चीजें सबसे आसान है वर्ल्ड में, राय देना, ओपिनियन एंड क्रिटिसिज्म, आलोचना। ओपिनियन और आलोचना अपने पास रखें, क्योंकि पता है सामने वाला क्या पता आपसे कब बेटर परफॉर्म कर जाए। आपको एंकर्स भी होते हैं, एवरी टाइम जब भी आप स्टेज पे जाएं थिंक यू आर द बेस्ट इन द वर्ल्ड एंड ऑलवेज कीप अप्रिशिएटिंग योर फेलो को आर्टिस्ट। आप देखिएगा आपको अप्लॉज ईश्वर की दया से मिलेगा ही मिलेगा, क्योंकि ना आप स्क्रीन पे भी बात कर रहे हैं, पॉजिटिविटी बहुत आती है, आप जैसे यू लुक अ वेरी हैप्पी पर्सन, यू हैव गॉट अ वेरी वेरी चार्मिंग स्माइल, आपको हमेशा, गॉड ब्लेस यू, तो आपको हमेशा यू विल ऑलवेज फील हैप्पी व्हेन यू यू नो से सम नाइस थिंग्स टू पीपल। नहीं तो 90% लोग क्या करते हैं, आलोचना करना रहे, वो एंकर क्या लग रहा था यार, क्या दिख रहा था यार, वो क्या बोल रहा था। आप कभी उसके जूतों में जाके देखिए कि आपको 5 मिनट बोलना पड़ता है उस ऑडियंस में जो क्रिटिसाइज कर रहा है, तो लोगों के पैर कांपने शुरू हो जाते हैं 3 मिनट के अंदर कि ये माइक पकड़ो तुम ही बोल लो। सही कह रहा है। I thought Aritosh is in England, my family is also living in England at the moment, तो मैंने अंग्रेजी में शुरुआत करी तो मुझे दिखा अप्लॉज का मारा नीचे, किसी ने लिख के लेडी ने शायद भेजा हिंदी का उपयोग करें, तो मैंने अब शुद्ध हिंदी का उपयोग करना शुरू कर दिया। Thanks. Okay. Thank you so much. Thank you. Thank you, Minoji. All right. So I'll remove the spotlight. So I'm going to ask one point that Minoji also mentioned about this one part, which is family event, birthday parties, and there's another corporate event. So two question, not two, one question and one story,
which I loved. So one question is, how do you prepare differently for a corporate event than this Sadi and birthday party and all? That is question. And the second is the request. You told me one story about the corporate event where there were two different parties and you praise someone. So maybe if you remember, you can tell that story after that. बिल्कुल वो बताऊंगा मैं वो मैं नहीं मेरी co-host ने गलती कर दी थी. Okay, so let's first first you can tell us ki how do you prepare for a corporate event, because many of the members are from corporate and a lot of time they get opportunity to host a small event or 50 people, 100 people, 10 people. So how do they prepare and then tell the story? There are two ends of a spectrum. Social events, which encompasses birthday parties, shadis and anniversaries. Aur ek taraf hai corporate events, which are like AV shoots, corporate launches, conferences. तैयारी वहां पर ज्यादा चाहिए बनिस्पत एक सोशल इवेंट के, क्योंकि सोशल इवेंट में पीपल आर फार मोर फॉरगिविंग इन टर्म्स ऑफ द लैंग्वेज यू यूज. अगर आपसे कोई गलती भी हो जाती है, कोई ज्यादा होस्ट को सुन नहीं रहता, लोग फेस्टिविटीज में बहुत ज्यादा बिजी होते हैं बनिस्पत एक कॉर्पोरेट इवेंट में जहां एक डेडिकेटेड ऑडियंस आती है आपको सुनने के लिए. सो यू नीड टू बी वेरी वेरी परफेक्ट विद योर वर्ड्स, योर स्पीच, योर प्रोनाउंसिएशन हैज टू बी एक्सलेंट एंड परफेक्ट. आप इधर से उधर नहीं बोल सकते. क्यू शीट आपकी प्रिपेयर होनी चाहिए. आपको ये पता होना चाहिए 1, 2, 3, 4, 5, क्योंकि वहां सीक्वेंसिंग हुई होती है. आपने कब क्या बोलना है, आप कितना बोलेंगे, आपके आपके गेम्स 15 मिनट में खत्म हो जानी चाहिए, क्योंकि 16 मिनट में कॉर्पोरेट वाइस प्रेसिडेंट ने या प्रेसिडेंट ने स्टेज पे आकर अपनी स्पीच देनी है. एवी उनका कितने बजे चलेगा. बनिस्पत एक सोशल इवेंट के जहां पर इंडियन स्ट्रेचेबल टाइम, अगर मैं मैक्सिमम वेडिंग्स इंडिया में ही करी है तो वहां इंडियन स्टैंडर्ड नहीं स्ट्रेचेबल टाइम होता है. तो शादी के और बर्थडे पार्टी जितनी जितनी लेट होती जाती है, ऑडियंस का इंटरेस्ट उतना ही डिसिपेट होता जाता है. तो उसमें इतनी तैयारी की जरूरत नहीं पड़ती है. दो सोशल इवेंट्स आर वेरी ऑर्गेनाइज सेक्टर नाउ. पहले एक टाइम बिल्कुल ऑर्गेनाइज नहीं थे, अब तो बहुत शादियों का लेवल भी बहुत ह्यूज हो गया है. उनके बजट्स हैव फार एक्सीडेड द कॉर्पोरेट इवेंट्स आल्सो. द मोस्ट प्रिपरेशन एवर नीडेड इफ आई कैन से इज इनटू अ कॉर्पोरेट इवेंट. अमेजिंग. योर स्पीच, योर द स्टाइल, द वर्ड्स. आप को वहां ईगो मसाज भी करनी पड़ती है, बिकॉज समटाइम्स एट द एंड ऑफ द डे वन बॉस कैन मेक ऑल द डिफरेंस. One boss can make a big difference. You can have 500 people sitting in the audience, you can impress. But agar unke president of the company ko aapki baat pasand aayi, to kya pata us company mein dobara show karte dikhe hi na. So you should be very good with your words, not buttering, but your talent should speak to a level where the president of the company comes to you or the chairman comes and applauds you in front of everyone. Phir to phir wahan line lag jati hai applause ki. और शादी के शो में तो मैंने आपको पहले ही बता दिया, वहां पर 90% लोगों को कुछ लेना देना नहीं होता स्टेज पे क्या चल रहा है. अगर कोई रणवीर सिंह आ गया है तो उसको देख लेंगे, या दीपिका पादुकोण को देख लेंगे. एंकर कॉर्पोरेट इवेंट्स में जितना सुना जाता है, जाना जाता है, उतना सोशल इवेंट्स में अहमियत मेरे हिसाब से एंकर की नहीं होती. प्रिपरेशन इज 100 टाइम्स मोर. और सोशल इवेंट्स के काफी एंकर्स जो है वो कॉर्पोरेट इवेंट्स में सक्सेस नहीं हो पाते. Great. क्योंकि प्रैक्टिकली स्पीकिंग चाचा जी, मामा जी, ताया जी इज वेरी इजी. आप प्योर अंग्रेजी का उच्चारण कर रहे हैं जहां पर, वहां यू शुड बी वेरी गुड विद योर वर्ड्स. जैसे कहीं मैं आपको छोटा सा एग्जांपल देता हूं, जब आप फौज का कोई भी शो कर रहे हैं तो आप मेजर जनरल सो एंड सो बोलेंगे, आप मिस्टर मेजर जनरल नहीं बोल सकते. तो छोटी छोटी बातें हैं, छोटे छोटे फाइनल न्यूआंसेस हैं जो आपको पता होने चाहिए. आप कभी भी, अब वोडाफोन जैसी कंपनी है जिन्होंने एक नया कल्चर शुरू करा, वो किसी के सामने मिस्टर एंड मिस नहीं लगाते, वो फर्स्ट नेम से एड्रेस करते थे. दैट कल्चर हैज कॉट ऑन विद मोस्ट ऑफ द कॉर्पोरेट क्लाइंट्स. सो यू शुड नो व्हेन टू स्पीक व्हाट, हाउ टू स्पीक इट इन, और लहजा क्या होना चाहिए. सोशल इवेंट्स में मैं विदाउट तैयारी के जाता हूँ, वहां इट इज जस्ट अ गॉड ब्लेस टैलेंट. आप चार शेर व शायरी बोल दीजिए, चार चुटकुले अच्छे बोल दीजिए, चार दूल्हा दुल्हन की प्रपोजल गेम करा के तारीफ कर दीजिए, आपके नंबर बन जाते हैं. इन द कॉर्पोरेट सेक्टर इट इज वेरी टफ. एवरी वर्ड इज नोटेड, एवरी वर्ड इज रिव्यूड. इफ यू आर नॉट नाइस, अ मेल इज शॉट अगेंस्ट यू. इफ यू आर वेरी नाइस, यू कैन गेट 25 मोर इवेंट्स ऑफ द सेम कंपनी. सो द स्टेक्स इन द कॉर्पोरेट वर्ल्ड आर मोर हायर देन अ सोशल इवेंट. Awesome, awesome. Thank you so much for those. So what I understood, 100x preparation for a corporate event versus any social event. Okay, so now tell us the story time. So we want to hear that story of corporate where
there were two parties and president, ex-president. So yeah, I don't want to tell your story. So go ahead. मैं आपको दो स्टोरी सुनाता हूँ पहले तो. ओके. पहली स्टोरी है, मैं नाम नहीं लूंगा कंपनीज का क्योंकि कॉपीराइट का केस ना हो जाए मेरे अगेंस्ट, मैं नाम नहीं ले सकता. Sure. एक बहुत बड़ा कॉर्पोरेट शो हो रहा था हमारे दिल्ली के पास, एक शहर है नोएडा, वहां पर मैं और एक फीमेल एंकर जिसको मैंने रिकमेंड करा था, क्योंकि वो अभी आप सीनियर हो जाते हैं तो आपसे पूछ लेते हैं कि किसको आप रिकमेंड करना चाहेंगे आपके साथ बोलने के लिए. सो आई रिकमेंडेड अ फीमेल एंकर. अब आप मानेंगे नहीं कि पूरा शो अच्छा हो गया. वहां तकरीबन 4-5 हज़ार लोगों की जनता थी, क्योंकि फैमिली डेज पे इतने लोग ही होते हैं. फ्रॉम अ पियॉन्स फैमिली टू द चेयरमैन फैमिली, इट्स अ इंटीग्रेशन डे ऑलमोस्ट, अ फैमिली डे. सो एवरीबडी वॉज देयर. जाते जाते फीमेल एंकर ने चेयरमैन साहब और चेयरमैन साहब की वाइफ स्टेज पे खड़े थे, चेयरमैन साहब की वाइफ को देख के बोल दिया कि मैम यू आर वेरी वेरी ग्रेसफुल एंड स्मार्ट एट दिस एज ऑल्सो. यहाँ पर शो खत्म हो जाता है. हमें बोला गया था आप अपनी कार्स मत लाइएगा, हम आपको कैब करा के देंगे ताकि आप एक सर्टन टाइम पहुंच पाए और एक सर्टन टाइम एग्जिट कर पाए. नोएडा से, नोएडा का टोल आता है, हम वहां तक भी नहीं पहुंचे थे कि हमें मैसेजेस आने शुरू हो गए कि वापस आइए आप. तो हमने सोचा शो तो खत्म हो गया, हमें वापस क्यों बुलाया जा रहा है. तो बड़े इत्मीनान से हमें बोला गया कि चेयरमैन साहब की वाइफ को ये बात बुरी लग गई है कि फीमेल एंकर ने उनको इस उम्र में ग्रेसफुल और गुड लुकिंग कैसे बोल दी. अब ये चीज मुझे बड़ी अजीब सी लगी कि आपको गुड लुकिंग और ग्रेसफुल बोला है, कोई आपको डर्टी नहीं बोला. बट हमें बोला गया कि रिटर्न लिखित माफी अगर फीमेल एंकर मांगेगी तब हम कंपनी का जो प्रॉफिट है आज रिलीज करेंगे, नहीं तो हम ये पैसा नहीं देंगे बिल्कुल भी. जितना भी कंपनी का प्रॉफिट है जो पूछ लिया गया था कितना प्रॉफिट आज कमा रहे हो, यू कैन टेक द एक्चुअल कॉस्ट बट वी विल नॉट रिलीज द प्रॉफिट टू यू. हम बाहर गाड़ी में बैठे रहे वेन्यू में. फीमेल एंकर आज एंकरिंग छोड़ चुकी हैं, वो एक टीचर बन चुकी हैं, पर उनकी ईगो इतनी स्ट्रांग थी उन्होंने सॉरी लिख के दी नहीं. हम स्पीकर फोन पे सुनते रहे. वहां चेयरमैन साहब उनकी वाइफ की खूब लड़ाई हुई आपस में कि तुम्हारे शो पे भरे महफिल में मेरा मजाक उड़ा दिया गया है और वी आर थ्री चिल्ड्रन टुगेदर और मैं इतनी सुंदर नहीं हूँ तो ये जानबूझ के बुलवाया गया, पता नहीं क्या क्या हुआ. फिर भी माफी लिख के नहीं दी गई. और आप मानेंगे नहीं कि उस इवेंट मैनेजर के तकरीबन एक मेजर चंक ऑफ मनी जो प्रॉफिट का वो काट दिया गया जस्ट बिकॉज ऑफ दैट लेडी. आई रिक्वेस्टेड दैट लेडी ऑल्सो कि आप इसको लिख के दें. और इट वॉज अ मेजर डिजास्टर क्योंकि शो बहुत ही बेहतरीन गया था. 5,000 पीपल वे देयर, इट वॉज अ ह्यूज शो, फैमिली डे. बट उसने सॉरी लिख के नहीं दिया और उस फीमेल एंकर को ब्लैकलिस्ट करा गया और उस इवेंट कंपनी ने कभी भी उसको लिया नहीं. और गलती से मैंने एक दिन, ये घटना कुछ 10-12 साल पुरानी है, उस घटना के 5-7 साल बाद मैंने गलती से उसी फीमेल एंकर के साथ उसी इवेंट की फोटो डाल दी और लिख दिया वन ऑफ द बेस्ट फीमेल एंकर्स आई हैव वर्क्ड विद. तो मुझे इवेंट मैनेजर का फोन आया लेडी का कि इसने, लेडी ने मेरा शो बर्बाद करा और तुमने इसकी तारीफ कर दी. मैंने कहा मैं 8 साल तक तो सोच के नहीं बैठा हुआ था. एंड दैट्स हाउ थिंग्स वेयर दैट लेवल. Awesome. So let me add somebody else into the spotlight and ask them about their takeaway and what did they learn from this one, and then if they have any requests. So Rajesh, I've added you to the spotlight. So what were your takeaways so far from this story or any other stories? And then if you have any question for Madhukarji. Right. Thank you so much, Haritosh. Super evening, Madhukar Malhotra sir. And yes, after listening to you, like I am getting so much energy and motivation that the way you explain each and everything, that was really fantastic, so natural. And like you said that you need not to prepare anything. You should not go by script. It should be quite natural. So that's really awesome. When you speak from dil se jab hum baat karte hain, we connect more with audience. That's absolutely true. And I really loved it. Show must go on. And that story, like you were under, like all the speakers were on you, and still you were like, the only one thing was that the focus was very clear. Show must go on. And you were just keep anchoring from there. That was really awesome. And that is something like, when your focus is clear, you will get success in each and every situation, whatever the situation it is. That's not important. So that's really awesome. Great. आप और भी हंसेंगे राजेश जी, आप और भी हंसेंगे. जब मैं स्पीकर्स के नीचे दबा हुआ था तो इवेंट मैनेजर्स ये भूल गए थे कि उसके ऊपर स्पीकर्स पड़े हैं, वो हटा लें हम.
क्योंकि ऑडियंस क्लैपिंग कर रही थी और वो इतना खो गए उस चीज में कि जब तक माइक पे मुझे बोलना पड़ा कि अब मुझे बचा लो, मैं स्पीकर्स का पास सहन नहीं होता. This took a good 20 minutes. They had to put a bandage on my leg. It was bleeding because speakers were bhari gire. Yes, yes, quite high. Yes, they're quite got saved huge. Because I was under that stage. और बच गया मैं, but मैंने शो को गिरने नहीं दिया. That was one of the your focus was very much clear. Absolutely, I was too focused. Too focused. So that life in life, whatever you do, focus is very much required. And that if you have a clear focus, you can definitely succeed. And it was not only your show, but it was like the show who someone else has organized that show. So you made that successful. It was a wedding event. It was a wedding event. I said in the very start, if this has happened and I take it too hard and keep aside and see my leg bleed ho rahi hai aur ye sab ho raha hai, it can really spoil the momentum of the event. Or absolutely right. Shadi to ek hi bari hoti hai, to aap kyun kisi ki shadi spoil karenge? I did not show it to anyone. Right. I had a big bandage on my leg after the dancers came over and the singer came over. I was lying in rest for just 20-25 minutes. It was paining heavily on the left leg. But मैंने किसी को नहीं दिखाया. But that was a really great motivation. Like that story was, it inspired a lot. God bless you. Thank you for sharing all those things. Any questions you have for me, I can willingly answer. I'm very good with the extempore anchoring and good answering. So you can ask me any question. No question is there in my mind. But yes, I'm very happy that I'm feeling blessed that today I'm part of this session. I'm like coming back in this community after a long time. So really, I'm enjoying this session today. Thank you so much for being here. God bless you. And thank you to Haritosh as well. Thank you so much. Thank you so much, Rajesh. Good to have you. So let's move on. We're already over 1 hour, but if everybody's okay, we can extend for 15-20 minutes. Is it okay with everyone? Thumbs up, please. Okay, I see a few thumbs up. Okay, so now we'll go across the room and ask if anyone has any questions. So who wants to ask a question to Madhukar ji? Remember, it took me a few months to get him. So, okay, Yash, go ahead. Unmute yourself. I'll add you to spotlight. Yeah. Yeah, so I have a question. So I think you have a very nice voice, right? So everybody is not God gifted. So the major thing is that for a speaker is the content. As you said that you gather the information from the books, right? Yes. So yeah, so my simple question is that if we apply this thought process to ourselves, that how you gather all the information you read and process it in your mind, in your thoughts, and articulate while doing the anchoring. So what's the suggestion that you give to any speaker? Sir, to anybody who is going to speak, I will only say one thing. Again, I'll come back and the cost of repeating myself, my apologies for it. Aap kitne well-read hain, wo count nahi karta. आप कितनी अपनी लिमिटेड नॉलेज का इस्तेमाल उस इवेंट में कर पाए जिससे आप ऑडियंस को अपनी तरफ खींच सकें, दैट इज बिगर थिंग. बट यहाँ पे मैं एक चीज मिस कर रहा हूँ कि हम कोई भी अगर हम एंकरिंग कर रहे हैं या स्पीकिंग कर रहे हैं, कुछ भी कर रहे हैं, एवरीथिंग इज कंटेंट. इफ यू डोंट हैव अ कंटेंट देन यू कांट एक्सप्रेस योर व्यूज. इवेंट मैनेजर्स गिव यू अ क्यू शीट. आई विल बी वेरी फ्रैंक, सॉरी फॉर इंटरजेक्टिंग यू. दे गिव यू अ क्यू शीट. देयर आर 10 पॉइंट्स, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. इस टाइम डांसर्स आएंगे, इस टाइम सीनियर वाइस प्रेसिडेंट आएंगे स्पीच देने, इस टाइम ये होगा, इस टाइम वो होगा. दैट इज लाइक अ ओपन पेंटिंग जिसमें रंग आपने भरने. ओके. क्योंकि आपको कुछ भी बोला है, गणेश वंदना, मैं आपको एग्जांपल देता हूं. अब गणेश वंदना से आज के शो का हमने शुरुआत करनी है. अब इतनी चीज अगर आप बोल के निकल जाते हैं, नो बडी इन दी ऑडियंस विल अप्लॉड यू. वो कहेंगे यार ये तो हम भी बोल लेते. क्योंकि वी एंकर्स आर नॉट वेरी गुड लुकिंग पीपल, वी आर पीपल विद अ एक्सीलेंट वॉइस एंड वी आर प्रेजेंटेबल, सो पीपल क्लैप फॉर अस. हम उस मुगालते और गर्ल फैमिली में ना रहे कि हमारे सिक्स पैक एब्स हैं तो लोग हमें देख के ताली बजाना शुरू हो जाएंगे कि यार स्टंट्स कर रहे हैं. एंकर्स आर मेजरली बिकॉज ऑफ द वॉइस एंड दे आर प्रेजेंटेबल पीपल, मेरा ये मानना है. तो अब मैं आपको गणेश का एग्जाम्पल देता हूँ. अब इसी चीज को अगर हम मोल्ड करें बातों में कि किसी भी काम का आगाज परम पिता परमात्मा की आराधना में दीप प्रज्वलित करके होता है, तो हम दीप प्रज्वलित करने के बाद हिंदुस्तान की रीति रिवाज है कि गणेश वंदना से आज के शो का शुभारंभ करें, तो वो कितना ब्यूटीफुल बन जाता है.
यही मेरा क्वेश्चन है. तो इस कंटेंट को लाने के लिए आप कितनी मेहनत करते हैं और एक स्पीकर को क्या करना पड़ेगा? दिस इज ओनली माय क्वेश्चन. आपको आप जितने भी को एंकर्स हैं स्टेज पर, चाहे वो बच्चन साहब केबीसी कर रहे हैं, चाहे मनीष पॉल कुछ कर रहे हैं, चाहे कपिल शर्मा कुछ कर रहे हैं, कपिल शर्मा भी एंकरिंग ही कर रहे हैं मेजरली आजकल, उन सब के फाइनल न्यूएंसेस को आप जरूर नोट करें. एंकरिंग इज ऑल अबाउट टाइमिंग. इट्स लाइक कॉमेडी. इफ यू आर नॉट अ गुड कॉमेडियन एट हार्ट, यू विल नेवर बी अ गुड एंकर. सीरियस आदमी को आज कोई नहीं देखना चाहता. पोस्ट कोविड तो कोई मतलब देखेगा क्या? देखेगा ही नहीं आपको अगर आप सीरियस हैं. Even if you're bald, semi-bald, no problems. But if you speak well and have a smiling face, people will always look at you. I'm 46. लोग कहते हैं सर वो बाल कम हो रहे हैं थोड़े से. मैंने कहा बालों को छोड़ दो. एंकर वो है जो शरीर से बाहर आके खड़ा हो जाए. लोग आपकी मूरत पे ना जाएं. People should always look at the content. Content तभी आएगा. आप मैंने आपको बोला ना आप books जितनी मर्जी पढ़ लीजिए. बट उसका इस्तेमाल जब आप स्टेज पे कर पाए एक सर्टन एलिमेंट पे. आई विल गिव यू एन एग्जांपल. एक बॉस को स्टेज पे बुलाना है. मुझे पता है ये प्रेसिडेंट है कंपनी का. इसके बारे में अगर मैं कुछ बोलूंगा तो गलत हो जाएगा. तो ये वर्ड को हटा देता हूँ. जैसे एज अडॉल्फ हिटलर सेड. अडॉल्फ हिटलर बड़ा एक विलनिश टाइप नेम हो गया. तो उसको हटा दो. बोल दो एज अ ग्रेट मैन वंस सेड, इफ यू विन यू डोंट नीड टू एक्सप्लेन, इफ यू लूज यू विल नॉट बी देयर टू एक्सप्लेन. Can we call a winner on stage? अपने मायने बदल के words के. आपने अच्छाई बुराई में भी अच्छाई ढूंढ ली. तो आप जितना पढ़ रही हैं आप उसका इस्तेमाल कैसे करें? जैसे मैं एक एयरलाइंस का शो कर रहा था तो मुझे बोला आप मेरी बॉस आके कहते हैं तुम मेरी इंट्रोडक्शन कैसे करोगे? ये भी आज से 10 साल 12 14 साल पहले की बात है. मैंने उनको एक चीज बोली कि as Adolf Hitler said, if you win, you don't need to explain. So he said, chuck Adolf Hitler out and you can speak the lines about me. Because I hate Adolf Hitler. अब ईश्वर ना करे as Adolf Hitler said, मैं स्टेज पे बोल देता तो इवेंट कंपनी के पैसे रुक जाते. Right. So anchoring is all about being funny. आप अपना भी मजाक उड़वाएं. सामने वाले का तो उड़ा रहे हैं पर अगर आपके बारे में कोई फनी बात कर रहा है तो you should not feel agitated. मतलब मैं किसी के बारे में कुछ भी अगर बोल रहा हूँ उसको बोल रहा हूँ शाहरुख खान की आवाज निकालो ये करो वो करो, मैं उसको एक किस्म से मजाक उसी का कर रहा हूँ. तो कोई मेरे बारे में भी कुछ बोले मधुकर जी आप ऐसे लग रहे हैं दिख रहे हैं तो मेरे को भी उसको सिर झुका के लेना पड़ेगा. इट इज नॉट लाइक यू आर अडॉल्फ हिटलर ऑन स्टेज एंड सेइंग इट्स अ वन साइडेड ट्रैक आई एम सेइंग सो यू लिसन टू मी. नोबडी लिसंस लाइक दिस. इट्स अ टू. जैसे हरितोष ने बोला, हरितोष मेरे घर 15-20 मिनट के लिए आए थे. वी एंडेड अप चैटिंग फॉर ऑलमोस्ट 4-5 आवर्स. So, आदान प्रदान दोनों तरफ से हुआ ना. करेक्ट. एंड इफ आई मे ऐड मधुकर जी विथ योर ड्यू परमिशन इफ आई मे ऐड समथिंग हियर. सर सर व्हाई नॉट सर प्लीज. ओके ओके. सो यश लाइक मधुकर जी सेड एंड आई एम गोना प्रोबब्ली रिपीट और समराइज व्हाट ही सेड इज 2-3 थिंग्स वी नीड टू वर्क. नंबर वन इज कंटेंट. बिकॉज अंटिल अनलेस यू हैव कंटेंट इट विल नॉट कम subconsciously. जैसे KP subconscious author coach, right? Subconsciously it will not come unless you have that. तो वो पहली चीज़ तो you have to have lot of right inputs. That's how you read and listen and watch. And number two, which is more technical aspect, and that is what he is alluding to is transitions. How do you transition from one point to another? How do you transition from one speaker to another? What could be the connecting point? What could be the way that you can move from here to there? That is very important. And third one is humor, and in humor also self-deprecating humor. That's what we say, right? If somebody is making fun of me, either I can laugh with them or I can be angry at them. And it's better to laugh with them. If somebody is, then you become part of the audience, right? So these are the three things we need to learn if we are transitioning. Very, very important aspect. And I love that you said that, right? Because unless, and this is not only for anchoring, only also for speaking, also for storytelling. If you're transitioning from one scene to another, one point to another, how do you transition? Say point number one was this, point number two was this. No. How do you connect two different disconnected point through some common feel, some common observation, through some common wisdom? And that's where you go to. And it does take, he's a pro, he's a professional for 24 years.
it does take with wisdom, but the most important thing he said was observing, which is what I also say. And as a speaker, we need to observe. You look at, and I think he so far he has told around 10, 15 plus stories in like one hour or so, right? Right. This is where the importance of storytelling comes. So what I'm observing here is the importance of storytelling. So similarly, we all need to observe all the great speakers, how they are moving, like KBC ka example, there's other examples, all the great storytellers, how they are moving. This transition will become more apparent when you start observing. Like, no, there are speakers who make people cry, and within few seconds they transition and people start laughing, even though they have tears in their eyes, because they have practiced this skill of transitioning from putting to very high emotional stage to a stage of light movement and having no emotions, having laugh, having things like that. So observe, then learn on transition, and most importantly, get right input. Saibura, sir. I'd like to add something, Haritosh sir, if you permit me. Cool, sir. to my audience also is listening to me. Never ever just for applause go telling jokes about caste, creed or religion. Never ever. Some people do it. Baad mein court cases bhugatne padte hain aapko. Kyunki Hindustani world over, nobody likes to talk about caste, creed and religion. You can make fun of a certain individual by saying ye aapne actor ki awaaz theek nahi nikali. Ya aapne falana nahi kara. But don't make fun of an individual on stage. Never ever should you do that. Because every individual has a self-respect, and there's a very thin line between self-respect and transcending that self-respect and turning it into a disaster. Absolutely agree. Audience ko aap jitna shudh Hindi mein bolo apne sir pe bitha ke rakhenge, audience utna hi aapko apne kandhon pe chadhayegi. Audience is God. If you think audience is God, you will always be successful in anchoring or any public speaking sphere of life. But if you think you're Adolf Hitler and you'll say one-sided things and people will start saying, Hail Hitler, nobody will do that, because a villain is always a villain. You can draw a good thing about what he spoke once, but you can't draw positives about a negative personality. So try to read maximum positive people. And try to watch maximum funny movies. You can watch a Charlie Chaplin. You can watch a Laurel Hardy. I don't mind that. Anything which is funny from anybody, you can gather. Because the more fun at heart you have, the more people will love you. Because khud mein aap jitne khush rahenge na, logon khush rakh payenge. Awesome. Jab aeroplane mein jaate hain, to wo kehte hain na, jab plane pani mein utar jaye, या कुछ भी आपातकाल की स्थिति में, पहले आप ऑक्सीजन का मास्क अपने मुंह पे लगाएं, फिर साथ वाले पे लगाएं. करेक्ट. तो पहले आप खुद को खुश रखें, बिकॉज इफ यू आर हैप्पी यू विल स्प्रेड हैप्पीनेस टू द वर्ल्ड, यू विल ब्लूम लाइक अ फ्लावर. आपकी कोई हेल्थ प्रॉब्लम है अपने घर पे छोड़ गए, आपकी पर्सनल प्रॉब्लम है घर पे छोड़ गए, कोई एंग्जाइटी है घर पे छोड़ गए. नेवर एवर टेक योर पर्सनल थिंग्स ऑन स्टेज. Smile with 100 others, you cry alone in life. Wow, that's incredible. Great point. Awesome. I hope, Yash, you got some answers to work upon. Yeah. Thank you. Okay, so one last question from anyone, please raise your hand or unmute yourself. Okay, Alka ji, let me add you to spotlight. All right, go ahead with your question. So I want to add a comment, actually. It's not a question. Yeah, please. Yeah. And the comment is that a person who is egoistic, a person who is having, you know, a shell around himself, cannot be a good host, because he can do acting to a certain amount, but the authenticity will not come. What I see of Sir Madhukar ji, he's a very Madhukar person. He's a very pleasant person, devoid of any ego. And he wants to, you know, reach out to us. He's sharing all his knowledge
all his knowledge the way he can, and he really wants to reach to our hearts and our souls, you know. So that is what I find a host has to be. A host cannot keep on bragging or, you know, flaunting about himself. Nobody is going to like him. If the host is sitting on a high pedestal, nobody's. Mm-hmm. I remember doing hosting in college and all, you know, and I realized that it was not a place of showing off. It was a place of, you know, actually bowing down. It was a place where we go down and we connect with the human beings in our audience. And it's a place where we go down and connect with anybody for that matter. And a person who in real life is like that will always be a good host, you know, whenever he's on stage. This is what I learned today from Madhukarji. So thank you so much for that. Thank you, really. Actually, when I started my career, I learned of a saying when I was just 24 years back. Somebody said, beta, jhuk ke rehna, phal wahi lagte hain jahan ped jhuka rehta hai. Bilkul. Kyunki jin buton mein aa jati hai andaaze khudai, humne suna hai wo but tod diye jate hain. Bilkul. So, aap humble rahein, down to earth rahein, people love you. Kyunki simplicity always wins. I'm telling you na, people, ek show mein main gaya, to mere ko, it was again a wedding show, jahan par aisi hasi mazak, wedding shows mein zyada nikalta, corporate se zyada. To kisi ne kaha, are, 46 saal ki umar mein to aapke bhi baal kam ho rahe hain. अब स्टेज पे अगर कोई इगोइस्टिक होता बुरा मान जाता. मैंने उसको मैंने मोल्ड कर लिया, मैंने माइक उनसे लिया और बोला कि सर बुरा मानिएगा, 46 में इतने बच गए हैं, काफी नहीं है. मैं एक और बात कहना चाहती हूँ कि टुडे आई वाज इन अ प्रोग्राम एंड वी वर परफॉर्मिंग अ डांस एंड अवर ऑडियो वेंट ऑफ एंड हम स्टेज पे खड़े हुए थे, हम लोग पोज अपने बना के खड़े हुए थे. इट्स अ सीनियर सिटीजन का प्रोग्राम. And the host was so nice. The host was actually, you know, reducing our tension. हम लोग nervous हो गए थे क्योंकि हम steps भूलने लगे थे, क्योंकि जब audio ही नहीं आ रहा है. Audio आता था और जाता था, आता था और जाता था, और हम काफी घबरा गए थे. And the other people were much older. There was one person of 81 years, other one was 75 years. So the host was so nice, you know. He said, बड़ी बड़ी जगह पे छोटी छोटी बातें ऐसे होती ही रहती हैं, होती ही रहती हैं. एंड द वे ही मेड एवरीवन लाफ एंड द वे ही मेड द होल क्राउड लाफ, यू नो, उतनी देर में जब उन्होंने इतना अच्छा माहौल बनाया ना, कि वो साउंड भी अच्छा आ गया, द वॉइस आल्सो केम बैक. सो रियली व्हाट यू आर सेइंग इज सो ट्रू, यू नो, कि एक माहौल बनाना होता है आप लोगों को जो होस्ट होता है, और उसके नेचर जो है ना वो दिख के आता है सामने. जो आप जैसे आप बात कर रहे हैं ना, आपके अंदर की खूबसूरती जो है ना वो बाहर निकल के आ रही है. थैंक यू सो मच. Thank you so much. So nice of you. Thank you so much, Alka ji. Thank you for your nice comments. Okay, so I know I said last, but this is pen last. Anyone else? I want, because I've got him after such, you know, effort. So I want to make sure that there's no unanswered question. So Anushka Shankar. Okay, Anushka, go ahead with your question, and then yeah, if Shankar has a question, otherwise we'll wrap up the session. Unmute yourself. Yeah. सबसे पहले तो आपसे मिलके बहुत अच्छा लगा. थैंक यू सो मच. मेरा क्वेश्चन ये है कि जब भी मैंने अभी 6 मंथ्स पहले ही होस्ट किया था अपने कॉलेज में फ्रेशर्स डे को, तो मेरा डर यही था सबसे पहले स्टेज पे जाने से पहले, अगर कुछ ऑकवर्ड मोमेंट होता है तो मैं उसको कैसे हैंडल करूंगी. हमें सिखाया जाता ना कि कुछ भी हो उसे बहुत ग्रेसफुली हैंडल करना है, तो कभी कभी ऑन द स्पॉट समझ में नहीं आता कि अगर कुछ भी ऐसा हो रहा है, जैसे माइक वहां पे है लेकिन मैं आइडियली स्टेज पे खड़ी हूँ, और दोनों माइक जो थे वहां पे वो एकदम पीछे चले गए थे और मैं बीच में खड़ी हूँ, मुझे उस मोमेंट में कुछ बस इधर उधर देख रहे, मुझे समझ में नहीं आ रहा, तो ऐसे ऑकवर्ड सिचुएशंस को कैसे हैंडल कर सकते हैं. मैं आपको बताता हूँ, मैं आपको अपने स्टोरी के माध्यम से बता देता हूँ, आपको समझ में आ जाएगा. मैं एक 3 दिन का कार्निवल कर रहा था और एक हिल स्टेशन पे विंटर लाइन कार्निवल चल रहा था. आप मानेंगे जो थर्ड डे वहां पर फूड के अवार्ड्स देने थे, फूड के स्टॉल्स लगे हुए थे मॉल रोड पे, उनको स्टॉल्स को अवार्ड्स देने थे. 5-star होटल्स भी थे, उन सबको विच इज द बेस्ट फूड स्टॉल, द बेस्ट कुक अवार्ड. जब फाइनल बारी अवार्ड्स देने की आई तो माइक जोंक ऑफ हो गया, माइक ही बंद हो गया. तो सही में अगर आप एंकरिंग की शिक्षा लेंगे ना, किसी से बोलेंगे तो वो कहेंगे नाभि से बोलो, पेट से. यू टेक अ डीप ब्रेथ एंड यू चेंज अ वॉइस.
यू कैन चेंज योर वॉइस ऑल्सो. एक डीप ब्रेथ लेंगे तो आपकी वॉइस चेंज होनी शुरू हो जाती है. मॉड्यूलेशन उसको कहती है कि ऑडियंस वो सुनना चाहती है जो माइक पे है. आप रियल में कैसे कोई नहीं सुनना चाहता. इफ यू कैन से हेलो मैम इट्स जस्ट नॉर्मल. इफ आई जस्ट टेक अ डीप ब्रेथ से हेलो पीपल इट चेंजेस. सो मैंने वो वाला टेक्निक इस्तेमाल करी और आप मानेंगे नहीं माइक बंद होने पे भी लोगों को ऐसा लग रहा था कि माइक लोअर वॉल्यूम पे चल रहा है. और वो पूरी अवार्ड सेरेमनी मैंने वैसे करवाई. हालांकि इट वॉज वेरी एम्बेरसिंग फॉर द ऑर्गेनाइजर्स बट वो पूरी हमने सेरेमनी कंप्लीट करी. हल्की हल्की बूंदाबांदी बारिश भी चल रही थी. वी डिड इट फॉर हाफ एन आवर. सो नेवर आपको कॉन्शियस नहीं होना है. हर चीज का जो हल दे पाए उसको एक होस्ट कहते हैं. कॉर्पोरेट इवेंट्स में भी आपके पास स्लिप्स लिखी हुई आ जाती है. नहीं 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 सीनियर वाइस प्रेसिडेंट लेट हो गए संभालो 25 मिनट के लिए. सो यू इफ यू गेट जिटरी. आप कोई को होस्टर्स होती है गर्ल्स होती हैं नथिंग अगेंस्ट देम पर वो जिटरी हो जाती हैं कि अरे वो तो आ नहीं रहे डांस ट्रूप रेडी नहीं है कैसे करेंगे. आई सेड आराम से थम जाओ सब हो जाएगा. क्योंकि जब आपने एक चीज शुरू से सोच लिया कि मुझे काम ही करना है मैं चाहे 4 दिन महीने में करूं चाहे मैं 20 दिन महीने में करूं. When you love your profession, 90% of the happiness is because of the profession you have, 10% because of the partner you have in life. ये मैंने कोड बहुत पहले पढ़ा था. तो करियर से अगर आप प्यार कर लेते हैं और उसको प्रोफेशन पैशन को बना लेते हैं उससे बड़ी चीज ही कोई नहीं है. क्योंकि 90% लोग अपने आप को लिटरली सुबह ड्रैग करके अपने प्रोफेशन की ओर लेके जाते हैं. नहीं यार पैसा मिल रहा है सैलरी मिल रही है उठ के जाना ही पड़ेगा बॉस ने बुलाया. एंकरिंग उसके बिल्कुल विपरीत है. एंकरिंग में आपको रोज नए बॉस मिल रहे हैं रोज नई ऑडियंस मिल रही है. आपको ये नहीं पता कोई आपसे कैसा बिहेवियर कर सकता है. तो आपको हमेशा विद अ बिग स्माइल ऑन द फेस रहना है. आपको पैर में दर्द हो रहा है या आपका स्टमक अपसेट है नोबडी केयर्स. देयर यू हैव टू लुक योर बेस्ट एंड स्पीक वेल. कुछ स्पेशल तैयारी नहीं करनी. आप बिल्कुल ये सोच के जाए कि मेरा जो कॉन्टेंट है वो बेस्ट है वर्ल्ड में. ऑब्जर्व सबको करना जरूरी है. How you speaking, Haritosh is speaking, how आपसे पहले मिखिल अलका जी ने बात करी. हर कोई कैसे बात कर रहा है मैं आप सबको भी ऑब्जर्व कर रहा हूं. क्योंकि थोड़ा थोड़ा जब तक आपके अंदर आप देखिए द बेस्ट थिंग टू हेल्प इज यू योर सेल्फ. नो बडी कैन हेल्प यू बेटर देन योर सेल्फ. और आपने मन में मस्त ली एक बात पंजाबी वर्ड बोल रहा हूं मैं. अगर आपने मन में एक ठान लिया यू कैन मूव माउंटेन्स. So never ever get scared of something. क्योंकि अगर होस्ट ही हिल जाएगा कप्तानशिप का जो है ना एक क्रिकेट टीम का विकेट कीपर जो होता है बेचारा उसको कोई श्रेय नहीं देता. सारे कहेंगे यार क्या बैटिंग करी क्या बॉलिंग करी मगर कोई ये नहीं कहता विकेट कीपर ने कितने रन बचाए. So the power of hosting is the power of self-belief, the power of being content. With yourself. आपके साथ के कई लोग वैनिश हो जाते हैं उनको काम मिलना बंद हो जाता है. कई लोग सुपरस्टार्स बन जाते हैं मेरे साथ के कई एंकर्स टीवी सुपरस्टार्स बने. कई लोग बिल्कुल ही नहीं कर रहे. आई एम स्टिल देयर. सो यू हैव टू बी कंटेंट विद योरसेल्फ. आपको सेल्फ बिलीफ पे हर्ट नहीं करना है मुझे कोई पहचान नहीं रहा यार मेरे को 24 साल हो गए. नेवर एवर डू दैट. नेवर एवर सेल्फ डेप्रिसिएट योरसेल्फ बिकॉज मीडिया लाइन में 90% लोग आपको क्रिटिक ही मिलते हैं. आप कुछ भी कर लेंगे ना यार वो जोक आज अच्छा नहीं सुना तुमने यार वो शाहरुख खान की आवाज अच्छी नहीं निकली यार. आप कहेंगे यार तुम निकाल लो. वी हैव एन ऑर्गेनाइजम बड़ा क्रिटिकल है. वो कहता है यार मधुकर पिछले 20-24 साल हो गए तुम 30 एक्टरों की आवाज ही निकाल पाते हो. मैंने कहा सर आप एक की भी निकाल दो वो चुप हो गया. सो प्रैक्टिकली यू हैव टू डिमार्केट एंड यू डू नॉट हैव टू इंसल्ट एनीवन ऑन स्टेज और ऑफ स्टेज. But never take an insult also. आप quietly अच्छी language में बात करके उसका जवाब दे सकते हैं. So my mantra for success is self-contentment, self-belief, no self-depreciation. जो ज्यादा criticism करें उनसे दूर है. Constructive criticism वाले दोस्त हमेशा साथ रखें. Especially school friends and family. Mother, father से अच्छा critic आपको नहीं मिलेगा. उनसे अच्छा दोस्त आपको नहीं मिलेगा. You're not seen God on earth, but God अगर कोई है तो वो parents. सही है. So, Anushka, that is my way of telling you that you know, आप किसी भी संकोच से दूर आ सक निकल के आ सकती हैं.
एंग्जाइटी लेने की बिल्कुल जरूरत नहीं है. शो में जाएं तो एंजॉय करने के लिए जाएं, तब तो आप अच्छे एंकर अच्छे होस्ट बन पाएंगे. किसी भी तरह की ट्रेनिंग आपको तैयार तो कर सकती है स्टेज में जाने के लिए, पर स्टेज पे कौन सी सिचुएशन कब काउंटर करनी है वो कोई भी तैयार नहीं कर सकता. वो आपको खुद सेल्फ बिलीव लेके चलना पड़ेगा, बट विद अ स्माइल ऑन द फेस. काम पे जाए तो विद अ बिग स्माइल, नॉट लाइक यार ये तो 10 लाइन पढ़नी है यार, इसको पढ़ के बोलना ही है यार. फिर वो ऑडियंस समझ जाएगी ये और शी इज नॉट इंटरेस्टेड इन एंकरिंग, दे हैव जस्ट कम फॉर मनी. इनको पैसे अच्छे मिल रहे हैं, स्टेज पे चढ़ के 10 लाइन तो हम भी बोल लेंगे. या सो डिड यू गेट द आंसर अनुष्का दैट यू आर लुकिंग फॉर? या आई गॉट इट. ऑसम, थैंक यू सो मच अनुष्का. गोना रिमूव द स्पॉटलाइट फ्रॉम यू. ओके सो लास्ट क्वेश्चन, आई सी शंकर इज ऑन द वीडियो. सो शंकर, डू यू हैव एनी क्वेश्चन और एनी कमेंट्स फ्रॉम मधुकर जी बिफोर वी ऑफिशियली क्लोज द सेशन? By the way, if you are watching this live on Facebook, please write down your takeaways in the comment section. I would love to have the takeaways and share it with Madhukarji as well. So if you have any takeaway comments, anything that you have for Madhukarji, please do that. And let me add Shankar to the spotlight. Shankar, all to you. Over to you. Good evening, everyone. So aaj ka ye session tha totally transformation, transformation wala. सेशन है. मैंने इससे पहले भी बहुत सारा किया था. इनफैक्ट हरितोष जी भी बहुत सारा ऐसे ही बातें बोलते रहते हैं, उससे भी बहुत सारा इंस्पिरेशन मिलता. लेकिन आज मधुकर जी से मिलने के बाद मतलब ऐसा लग रहा है कि जैसे कि हम किस दुनिया में जी रहे हैं. मतलब जो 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 भी बात आप बताएं ना, सच में एक्चुअली एक की नोट से लाइफ का, जैसे कि आप बोले पहले डोंट थिंक टू मच और डोंट क्रिटिसाइज टू एनी अदर्स, इस तरह का जो एटीट्यूड है. अभी हम जिस सोसाइटी में रहते हैं, जिन लोगों के साथ हमारा उठना बैठना होता ना, तो उस तरह का माहौल में हम लोग भी घुल मिल जाते और उसी तरह का आदत हम अपने अंदर भी डाल लेते. तो इस तरह का जो मतलब ये जो सेशन अटेंड करने के बाद हम सोच रहे हैं कि हम कितना गलतफहमियों में रहते थे. तो किसी के बारे में चर्चा करना, ये उल्टा सीधा बातें बना के अपना टाइम वेस्ट करना, ये सब बातें तो आज सीखने के लिए बहुत सारा मिले. लेकिन एक बात मुझे पूछना है, मतलब जैसे कि आप बोल रहे थे, यश जी भी वही बात बता रहे थे कि जैसे कि मतलब मान लीजिए आप बुक्स पढ़ के उसका कॉन्सेप्ट को, की नोट्स को आप दिमाग में रख के उसको जाके आप अप्लाई कर रहे हो स्टेज शो में या कहीं पे भी. लेकिन बात क्या है कि ये जो कॉन्फिडेंस लेवल है ना, क्योंकि मैं भी कॉर्पोरेट में ही जॉब करता हूँ, बहुत सारा मतलब ऐसे ट्रेनिंग सेशन, ये सेशन हम भी अटेंड करते रहते हैं और बहुत सारा होस्टिंग भी करना पड़ता कभी कभार. लेकिन मेरे अंदर एक प्रॉब्लम है कि मेरे दिमाग में बहुत सारा स्टफ रहता, लेकिन व्हेन आई एम गोइंग टू प्रेजेंट दैट आई फॉरगेट बिकॉज ऑफ ड्यू टू नर्वसनेस. सो इस तरह का सिचुएशन में इनिशियल फेज में, जैसे कि आप वेल एक्सपीरियंस्ड है, मे बी यू आर लाइक नो यू हैव ऑलरेडी 24-25 इयर्स ऑफ एक्सपीरियंस, सो यू नो हाउ टू हैंडल ईच एंड एवरी सिचुएशन इन ए वेल मैनर वे. बट फॉर द इनिशियल, फॉर द बिगिनर, तो आप ये जिस तरह का कॉन्फिडेंस लेवल लेके आप कोई किताब पढ़े उसका कॉन्सेप्ट को आप वहां जाके आप प्रोजेक्ट करोगे, तो उस तरह का कॉन्फिडेंस लेवल इनिशियल लेवल में कैसे आएगा? मैं आपको बताता हूं, जब भी आप कोई किताब पढ़ते हैं, टेक अ रेड पेन इफ द बुक इज योर ओन नॉट समबडी एल्सस, उसमें मार्क आउट करते जाइए. आपको हर किताब में कुछ ना कुछ खूबसूरत लाइंस, हिंदी इंग्लिश की बुक्स दोनों पढ़ें, क्योंकि इंग्लिश एक ऐसी लैंग्वेज है जिसमें आप ऑडियंस का दिल जीत सकते हैं. जस्ट अंग्रेजी आप बोलेंगे एंड यू डूइंग शोज इन इंडिया, यू विल नेवर बी सक्सेसफुल इन एनी स्फीयर ऑफ लाइफ इफ यू डोंट स्पीक हिंदी. हिंदी एंड इंग्लिश बोथ, यू शुड ऑलवेज मार्क आउट दोज लाइंस, रीड देम वंस अगेन. नो डाउट इट विल लुक वेरी बोरिंग टू यू सर, बट रीड देम अगेन, क्योंकि रीडिंग से क्या होता है, आपका आपका माइंड जितना ओपन होता है, क्योंकि लोग मैक्सिमम टाइम इंडिया में क्या है, मैं क्योंकि इंडिया में रहता हूं या वर्ल्ड ओवर भी क्या है, गॉसिप बहुत इंपॉर्टेंट है लोगों के लिए. गॉसिपिंग ना करें, क्योंकि दूसरे को क्रिटिसाइज करने में जितना हम टाइम लगाएंगे उतना हम अपने आप को बेहतर करने में बना ले तो कितना अच्छा बात है. सही बात है. तो अगर हम उसको आप जैसे आपके पास वेल्थ ऑफ नॉलेज है, आप कहते हैं आई रीड सो मच बट आई एम अप्लाई दैट, इट इज नथिंग बट स्टेज फियर एंड एंग्जाइटी टू गो ऑन स्टेज, विच इज वेरी नॉर्मल. 100 में 99 आदमी ऑफ स्टेज बहुत अच्छा बोलते हैं, बट ऑन स्टेज 1% ही सक्सेस क्यों पता है, क्योंकि 99 लोगों को फियर रहता है कि मैं कैसा लग रहा हूं,
मैं कैसा दिख रहा हूँ, अगर वो बहुत हैंडसम लग भी रहे हैं या अच्छी दिख भी रही हैं, फिर भी वो सेल्फ डाउट्स बार बार आते रहते हैं। पीपल स्टार्ट स्वेटिंग बिकॉज ऑफ द एंग्जाइटी गोइंग ऑन स्टेज, क्या बोलेंगे, कैसे होगा। नेवर हैव द स्वेटी पाम्स, स्वेटी फेस, हैव अ स्माइल, लुक एट योरसेल्फ इन द मिरर एंड से आई एम गोइंग टू डू द बेस्ट टुडे। जितना फ्रीडम अपने आप को देंगे माइंड में, उतना आप और स्टेज के 5 स्टेप चढ़ने से पहले जो भी आपकी प्रॉब्लम है अगर आप वहीं छोड़ दें और मोबाइल को थोड़ी देर के लिए 2 घंटे के लिए भूल जाएं, तो लाइफ में 99 प्रॉब्लम्स वैसे ही हल हो जाती है। नेवर हैव अ मोबाइल विच इज ऑन अ रिंग मोड ऑन स्टेज, आप काम कर रहे हैं और साथ में उसको भी देख रहे हैं। इट इज अ वेरी, सोशल मीडिया इज नो डाउट वेरी इंपॉर्टेंट पावरफुल टूल टूडे, बट इट इज अ बिग डिस्ट्रैक्शन ऑल्सो। You need full concentration when you're speaking on stage. आपके पास एक एजेंडा 1-2 घंटे 3 घंटे का स्टेज शो होता है मैक्सिमम लाइव इवेंट, तो उसमें 3 घंटा तो आप डिस्ट्रैक्ट अपने आप को करेंगे तो फिर बाकी लोग आपको सुन के मजा कैसे लेंगे। एंड यू आर नॉट गोइंग टू डिस्पेंस नॉलेज देयर, यू गोइंग टू डिस्पेंस नॉलेज विद लॉट ऑफ ह्यूमर ऑल्सो, ह्यूमर ऑल्सो, क्योंकि अगर हम नॉर्मल लैंग्वेज में बात करेंगे लोग हमारी बात समझ पाएंगे, अगर हम अपना ज्ञान देंगे या हम सर्वगुण संपन्न बन के स्टेज पे खड़े होंगे वो तो ईश्वर ही है, हम तो सिर्फ एक इंसान है। तो सर्वगुण संपन्न वर्ड हम ईश्वर के लिए छोड़ते हैं, क्योंकि ईगो आती नॉलेज से भी है। सम पीपल रीड सो मच दैट वो फिर ईगोइस्टिक भी हो जाते हैं कि मुझसे ज्यादा नॉलेजेबल कोई नहीं है। वो स्टेज पे कभी भी स्टेज पे सर लेके नहीं जाना, हमने स्टेज पे हमेशा झुके पेड़ की तरह जाना है कि हम जितना हमें आता है उतना अच्छा बोलेंगे, बाकी ऑडियंस पे तालियां जब बज जाती हैं तो खुद पता लग जाता है हम बेटर हैं या नहीं। और स्टेज एक ऐसी चीज है कि पहले 3 घंटे में आपको पता लग जाएगा whether I'm good for it or I'm not good for it. So don't think much. If you have wealth of knowledge, use it. But go on stage only when you're confident. अब कई लोग बड़ी बुरी तरह फंबल कर जाते हैं, हड़बड़ा जाते हैं स्टेज पे जाके। So never go on stage if till the time you're fully confident. You stage का एक बुरा अनुभव lifetime के लिए आपको off stage कर दे। वो loop पे अड़ जाता है ना आदमी कि मैं उस दिन गया था तो मेरे साथ ये हुआ था। फिर वो 10 लोगों में बोले झिझकेगा। ऐसे भी मेरे साथ एक experience मैं share कर रहा हूँ 2 मिनट का। जब मैंने मतलब अपने गांव में एक दशहरा का function के time ऐसे ही मैंने फ्रेंड्स लोग के साथ घूमने के लिए गया था, वहाँ पे एक सिंगिंग कंपटीशन का अरेंजमेंट हुआ था, तो मेरा एक फ्रेंड जाके मेरा नाम वहाँ मतलब डाल दिया मेरा नाम, तो मेरे को बोला कि हमने उधर लिस्ट में तुम्हारा नाम डाल दिया, तुमको एक गाना गाना। हम बोले हम देखो हम तो कभी वो सब करते नहीं है, तो ऐसे भी छोटा मोटा थोड़ा स्कूल वगैरह में गा लेते थे, लेकिन स्टेज शो में 1000-2000 के आदमी के सामने कभी मेरा कभी परफॉर्मेंस वैसा नहीं हुआ था। तो मैंने जैसे कि फ्रेंड्स लोग बोले कि नहीं तुमको गाना ही पड़ेगा, हम बोले ठीक है चलो गा लेते। फिर तो हमने जैसे स्टेज के ऊपर चढ़ा ना सर, आई स्टार्टेड शिवरिंग, लाइक इतना स्वेटिंग हो गया, मैं सोचा कि यहीं पे मैं उधर ही लुढ़क जाऊंगा शायद स्टेज पे। तो फिर मेरा फ्रेंड्स लोग 2-4 फ्रेंड्स लोग थोड़ा तालियां जैसे बजाने लगे, मेरे को पता नहीं किस तरह का एक एनर्जी आ गया, मैं गाना शुरू किया और फिर बीच में जैसे कि 4-5 लाइन मैंने गाया, उसके बाद एक जोर से तालियां बजाने लगा, तो उसके बाद ऐसा अंदर से ऐसा मतलब एक इनर एनर्जी डेवलप हो गया ऑटोमेटिकली। I completed the song so successfully, without any hesitation, without any hustle. तो ये जो मैंने बाकी टाइम में देखता हूँ वो तो एक सिचुएशन था जहां पे मैंने मतलब टेक ओवर कर लिया सिचुएशन को, लेकिन जब भी मैंने बाकी सिचुएशन में देखता हूँ मेरा नर्वसनेस थोड़ा ज्यादा हो जाता है। तो वही मैं जब आप बोले ना उस चीज को मैंने नोट कर रहा था कि आप किताब पढ़ें, वो एक बहुत अच्छा पॉइंट है। हम बहुत सारा नॉलेज वहां से लेते, उसको हम रियल लाइफ में अप्लाई कर पाते अपना अंदाज से, तो उससे अच्छा प्रेजेंटेशन कुछ हो ही नहीं सकता। अपना अंदाज से हम अपना उसको प्रेजेंटेशन करें दूसरों के सामने उसी सेम नॉलेज को, तो उससे अच्छा बेहतरीन परफॉर्मेंस कुछ हो ही नहीं सकता जो कि आप करते हैं। तो इस तरह का जो मतलब जो क्रिएटिविटी कैसे पैदा करना, जो कि मेजर प्रॉब्लम होता है नर्वसनेस, इसकी वजह से जो भी अपने अंदर थोड़ा बहुत हुनर छुपा हुआ है वो भी उधर ही डूब जाता, वो बाहर नहीं आता, निखर नहीं पाता। तो इसलिए मैंने ये सवाल आपको पूछा, लेकिन आपने जिस तरह से जवाब दिया ना वो पूरा, अभी मैं भी सोच रहा हूँ कि नहीं अभी तो ये जो डर है उसको हमेशा के लिए बाय बाय बोलना, जो भी होगा देखा जाएगा। हेलो
Hello. The best thing. Mm. Awesome. Thank you, Shankar, for great input. Thank you, sir. Mm. Yeah. Awesome. I think Madhukar ji is having certain network issues. So, Madhukar ji, are you here? Okay, I think Madhukar ji, are you here? We can see your video, but anyway, so first of all, Facebook community. Hello. Yes, you are. I can hear, see you. Yeah. Hello. I think the battery is gone. I'm sorry. There's some problem with the phone. Sorry. That's fine. Thank you so much. First of all, on behalf of the whole Confident Storytelling Hub, I would like to say thank you so much for unrestrictedly sharing everything that you know. So we really, really appreciate you for coming to the session, sharing everything. And there are so many stories, so many pointers. And I'm very sure that my community members who are present here or those who will watch the video afterwards, they are also going to learn a lot. So as you say that, and as I say, we all have a lot of stories, and it's all about gaining the confidence, owning ourselves, and presenting not for us, but for the audience. So any last word from you? My last word to everyone is my favorite lines, which I always use. Zindagi gamo ka pulinda hai. Pichle do saalon se corona ke karan khushiyan chuninda hai. Agar session pasand aaya, to comments box mein zarur likhiyega, ye Madhukar tak zinda hai. Thank you so much. We are so grateful. Thank you, everyone. You are ever charming, ever amazing. Thank you, sir. Thank you. God bless you. God bless. Thanks. Thank you so much for your valuable time and valuable information that will really enhance our productivity in our life. Thanks a lot again. Absolutely. Absolutely right. Thank you so much, Madhukar ji. Thank you, ma'am. God bless you all. And let me tell you a great news. And we look forward to seeing you more and more, sir. Exactly. This is not only one time. Maybe after every 1 month or every 2 months, we'll ask you, Haritosh, to invite you so that at least we can have a certain time. Sir, we are inviting from our side. Absolutely. Yes. So this is just the start. And Madhukar ji knows we are planning something even bigger in coming months. This was just the first taster session for all of you who's here and who's also watching online. We are coming up with some amazing content in the coming months. You are going to get priority seating and priority on to that. So we are planning some amazing thing, because I personally believe, and those who know that I personally believe in collaboration, getting the best from the world to community so that they provide value, you get value, and we all benefit from each other. So this was just one of the many sessions that we are going to do together. And I'm so happy you all got value. And I'm thank you so much once again, Madhukar ji. Stay tuned. We have more things coming up in due months time. So thank you. God bless you. Thank you so much, all of you. And goodbye from Madhukar Malhotra. Thank you so much. Thanks, everyone. Thank you, as I say every time, until next time. Thank you so much, Haritosh. You're most welcome. And we are going and, to have and credit more goes to Haritosh because he brought someone, such an amazing person. Like, right. We were unknown about that, because we know, we have heard the name, but we are not about that kind of person who is having, like, no, he's the reservoir of knowledge and experiences, and absolutely, so many stuffs are there. So that's why I asked you, we look forward to seeing you more and more, at least every 3 months or 2 months or 4 months or 6 months, at least once he comes to our show and inspires us, that will give a great, great opportunity to go ahead and to, you know, to fine tune our life. And now you can guess who's going to be host of our future events. Yes, right. And Haritosh, right. I would like to say one thing. You are really an angel for us. Thank you so much for being there in our life. God bless. God bless. Magician. Thank you. Like, Haritosh is the magician, because he can perform only miracle. Nothing like that. No. It's just the blessing of all of you for being part of the family, being. And we are also blessed because we are part of your team, and we are getting a lot of inspiration, a lot of stuff that we don't have words also to express.
You are adding lots of value in our life, sir. Yeah. Thank you so much, Haritosh. Means a lot. And today I got one new concept that reading books. So that I was not very much used to. Now I think from now onwards, I will start reading books. And what Madhukar sir told, I'll try to apply. Because from now onwards, I'm saying here in the public forum, bye-bye to fear and scares. Wow, all the best. I'll miss you here. Thank you so much. I will throw everything. All the डर भाई जितने भी मेरे अंदर छुपे हुए ना आज से अभी से मैं अभी बाय बाय बोल दे रहा हूँ अभी उन लोगों को कभी भी अंदर नहीं डालना बिल्कुल हालत कुछ भी हो जाए सिचुएशन कुछ भी हो जाए Thank you. Thank I you also so want to commit one thing that for long I was procrastinating reading books but now I have today I've got that inspiration yes it is one of the must go show in our life so definitely I'll keep doing it and I'll not procrastinate हम तो सर जिंदगी भर आपके साथ जुड़े रहने के लिए कसम खाए हैं तो मधुकर सर आप हमें कितना हेल्प करेंगे हम तो मैं तो पूरा जिंदगी भर आपके साथ रहने के जुड़े रहने के लिए कसम खा लिया आपको मैं भी आपको फॉलो भी करना शुरू कर दूंगा सोशल मीडिया में सर आई एम अ गुड सर मत बोलिए सर सर मत बोलिए बस शिव बोल दीजिए या शंकर बोल दीजिए बस सर मत बोलिए सर यहाँ पे अच्छा नहीं लगता अच्छा शिव मैं आपसे कह रहा हूँ कि आई एम अ वेरी गुड स्पीकर बट देयर इज ओनली वन टीम लीडर एंड हिज नेम इज हरितोष सो वी विल ऑल फॉलो हिम सो दैट ही टेक्स अस फॉरवर्ड सही बात है सही बात प्लेजर माय प्लेजर एंड एंड कम्युनिटी दिस इफ यू लाइक दिस सेशन स्टे ट्यून्ड आई हैव ऑलरेडी टॉक टू अ स्पीकर फॉर नेक्स्ट मंथ सेकंड संडे हू इज फ्रॉम वन कंट्री व्हिच वी नेवर हैड अ स्पीकर I don't want to share more details because I want to keep it a surprise, but you have to show up. So if Madhukar ji was amazing, that speaker is also amazing. He's a world-class speaker from a different part of the world. You would have never ever thought or imagined from which country he's coming to. And this is a hook for you for the next. और एक बात है मैं हरितोष जी मैं बोलना चाहता हूँ. हाँ जी. मतलब ऐसा कोई speaker लाइए जो कि थोड़ा हिंदी में बोल सके क्योंकि अपना भाषा है ना. चाहे कितना भी इंग्लिश बोल लो या कोई भी दूसरा लैंग्वेज बोल लो लेकिन जब हिंदी में बात बोला जाता ना जो आज केपी सर बोले बिल्कुल सही बात है हिंदी में बोलिए उसमें जो मिठास भरा हुआ ना वो कोई दूसरा लैंग्वेज में हम लोग के खास करके इंडियंस के लिए वो मिठास दूसरे भाषा में नहीं आती बोले हम लोग भी कॉर्पोरेट में जॉब करते इंग्लिश वाले इंग्लिश में ही बात करते ये करते लेकिन हिंदी बोलने वालों को हम उनके साथ उनका जो लगाव है ना वो थोड़ा डिफरेंट तरह का आ जाए जैसे कि अभी मधुकर जी पूरा हिंदी इंग्लिश मिला के बोले इंग्लिश वाला तो उसमें एक मजा आ गया अरे यार कसम से लाइफ पॉइंट में मजा आ गया पॉइंट वेरी वेल टेकन यस एब्सोल्युटली एंड यस मैं ध्यान रखूंगा आगे कि हिंदी इंग्लिश सी देयर आर टू थिंग्स मुझे सिर्फ इंडियन स्पीकर नहीं बनाने आई वांट टू मेक इंटरनेशनल स्पीकर जैसे मधुकर जी व्हेन ही स्पीक्स इन इंग्लिश फ्लॉलेस जब वो हिंदी बोलते हैं दमदार That's what I want to bring, right? So you should be good at both. And for that, whatever it takes, it could be national speakers, English speaker, Hindi speaker, we'll get that. But at the same time, I don't want you to restrict ki sirf Hindi ke speaker lana. I'm also going to get speakers who have ESL. ESL stands for English as a second language, but unki first language English Hindi nahi hogi. May not be any Indian language. I want to bring that speakers as well. How do you interact with them? How do you learn from them? Because they have got their own flair. That is what my Sarthi ka role diya hai Madhukar ji ne. So that is why I'll get that. I have point taken and I'll keep bringing lot of Hindi, English, Indian speaker. But I also not stop myself from bringing international speakers as well because they have got their own value and we all need to learn. We all need to learn so much. So that's आप लोग pray करें, आप लोग pray करें. हरितोष और मैं कुछ बहुत बड़ा decide कर रहे हैं. अगर वो हो जाता है तो ईश्वर की दया से we are going to rock the party soon. Absolutely. Awesome. So thank you so much, everyone. We are way too much. We are almost two hours. We generally do 1 hour, but thank you so much. I hope you learned something. I hope you enjoyed the stories and. Look forward to next week's session where we are going to get a chance to practice storytelling because next week we have Storytellers Gym. So reach out if you want to be one of the 3 members who are going to practice and get feedback live. And until next time, as I say every time, keep learning, keep growing and keep going out of your comfort zone. This is Coach Haritosh Srivastava.
For the members, we're going to see ourselves live on Zoom next Sunday at 7 p.m. Indian Standard Time. Take care. Stay safe. Thank you. Bye-bye. Thank you so much, Aritosh. Thank you so much, Madhukar ji. Bye-bye.